इट कवर्स 6 मंथ से लेके 6 ईयर, 6 मंथ तक वी अज्यूम. देखिए अंडर प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना यू विल गेट 5,000 rupees. वी अज्यूम इट विल बी सफिशियंट टू कवर, रूरल एरियाज में बहुत होता है अमाउंट, टू कवर एटलीस्ट 6 मंथ. 6 मंथ बिकॉज इट इज कंपल्सरी टू ब्रेस्ट फीड. आफ्टर दैट वेन यू गो टू द ऑफिसेज वी विल कवर अप टू योर 6 ईयर्स. क्यों? बिकॉज आफ्टर 6 ईयर्स राइट टू एजुकेशन इज देयर. केस में सुप्रीम कोर्ट पॉन्डर्ड ओवर दिस क्वेश्चन कि इफ यू हैव अ राइट टू स्ट्राइक फाइन यू हैव, बिकॉज होना भी चाहिए. आई ऑलवेज टोल्ड यू अ डेमोक्रेसी डाइज विदाउट प्रोटेस्ट. प्रोटेस्ट इज समथिंग, इट इज लाइक अ फ्यूल ऑफ अ डेमोक्रेसी. अ डेमोक्रेसी वेयर प्रोटेस्ट आर नॉट हैपनिंग, समझ लीजिए दैट डेमोक्रेसी हैज डाइड अ लॉन्ग टाइम अगो. प्रोटेस्ट इज अ डेफिनेट इंडिकेटर दैट योर डेमोक्रेसी इज स्टिल अलाइव. ओके, ऐसा हो ही नहीं सकता दैट यू विल नॉट लाइक सम ऑफ द गवर्नमेंट इनिशिएटिव. ऐसा हो ही नहीं सकता. फॉर एग्जाम्पल यू कैन मेक वो व्यक्ति जिसके साथ आपने जीने मरने की कस्में खाई हैं, आफ्टर फ्यू मंथ उसमें आप कमियां निकाल देते हैं. फॉर 5 ईयर्स यू कुड नॉट फाइंड एनीथिंग रॉन्ग विद द गवर्नमेंट. हाउ इज इट पॉसिबल? इट मीन्स इफ प्रोटेस्ट आर नॉट हैपनिंग देन इट मीन्स डेमोक्रेसी इज नॉट फंक्शनिंग. द प्रोटेस्ट इज अ ट्रू इंडिकेटर. अगर आपके, आई एम सेइंग प्रोटेस्ट, आई एम नॉट सेइंग वायलेंट एग्रेशन, दोनों अलग चीजें हैं. Violent aggression is different, but protests are happening, so it means the democracy is working fine, whatever you have it. So in that case, general strike ka right nahi hai aapke paas. Means general strike means where you disturb law and order, where you disturb the entire society. Like for example, you block a roadway. Wo allowed nahi hota. Jaise farm protest mein they blocked the entire roadways leading to Delhi. That was a form of general strike, illegal and unconstitutional. But nonetheless, anything that has people's force, चाहे वो इलीगल भी हो, डजंट मैटर. फार्म लॉज में देयर वाज टू मच पीपल्स फोर्स, पीपल वर प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट द फार्म लॉज ऑफ द गवर्नमेंट. सो इन स्पाइट ऑफ इट बीइंग अनकॉन्स्टिट्यूशनल वी कैन नॉट डू मच अबाउट इट बिकॉज एवरीवन इज इन्वॉल्व. पॉलिटिकल पार्टीज भी करती हैं जनरल स्ट्राइक, तो कैसे किसी को मना करें? इफ यू डोंट डू जनरल स्ट्राइक एंड देन समबडी डू, देन यू हैव अ हायर मॉरल अथॉरिटी टू से यू हैव डन द रॉन्ग थिंग. जब आप खुद ही इन्वॉल्व हो उस चीज में, देन how would you do it? Clear hai? So please remember that article 19(1) gives you right to strike but not general strike. Ab now comes the question, does your right to strike includes everything? And that's where the limitations come. The main most important limitation is essential services, that you have the right to strike but limited by essential services. Jaise aapko pata hoga that some forces, jaise aapka army, air force, navy, police, they cannot do strike of any nature. They cannot even form associations. Obviously, baat hai, imagine kijiye, if army is in protest for food, then who will secure us? Okay, clear this much? Then Article 19 grants you right to strike, but it does not cover everything. For example, it does not cover disciplined forces. We call them uniformed forces, be it the police or the armed forces. They do not have any right to strike, not even they have right to form associations. If they got organized, then they can basically disturb everything. For other people, we have Essential Services Maintenance Act. You need to know the provision. It was passed in 1968 by the Parliament of India under entry 33 of the concurrent list. Concurrent list matlab the 3 list of the Constitution under Schedule 7, Union, on which only Union can make laws, State, on which only State can make laws, concurrent, where both can make laws. But if Parliament make laws and the State make laws, then the Parliament laws prevail over state law, but there is a condition. But if the law of the state is assented by the president, then for that state, the state law prevail over union law. So remember this condition in concurrent list. Generally, the union law prevails over state law. But if the state law is being assented by the president rather than governor, then that state law, and for that state, it prevails over union in concurrent list. नहीं नहीं concurrent list में मैं कह रहा हूं, state list में तो governor ही sign करेगा. नहीं मैं concurrent list में कह रहा हूं,
प्रेफरेंस की जरूरत नहीं है. इफ यू फील कि आई वांट दिस लॉ, इट वायलेट्स द यूनियन लॉ, देन यू कैन आस्क द स्टेट गवर्नर, बेसिकली यू कैन से प्लीज रेफर इट टू द प्रेसिडेंट. तो प्रेसिडेंट को रेफर दोनों चॉइस हो सकता है. द स्टेट गवर्नमेंट कैन आस्क द गवर्नर टू सेंड टू द प्रेसिडेंट, द गवर्नर हिमसेल्फ कैन सेंड टू द प्रेसिडेंट, बट दैट्स अ डिफरेंट थिंग. बट जनरली स्टेट केस में इफ द प्रेसिडेंट असेंट्स, कॉन्करेंट लिस्ट में, स्टेट लिस्ट में तो आप पे है ही पावर, स्टेट लिस्ट में यूनियन कैन नॉट डू एनीथिंग, बट कॉन्करेंट लिस्ट में इफ यू वॉन्ट योर लॉ टू प्रिवेल ओवर यूनियन लॉ, देन द प्रेसिडेंट मस्ट असेंट इट. तो आपकी स्टेट के लिए योर लॉ विल प्रिवेल ओवर यूनियन लॉ, ठीक है, रिमेंबर दैट. बट फॉर नाउ दिस लॉ इज पास्ड बाय द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया अंडर द कॉन्करेंट लिस्ट. दिस एक्ट गिव्स द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट मीन्स द स्टेट गवर्नमेंट एज वेल एज द यूनियन, द अथॉरिटी टू लेबल एनी इकोनॉमिक एक्टिविटी और सर्विस एज essential. So the key word here is any services that the government feels can be labeled as essential, and disrupting it would an adverse effect on people's ability to go about their daily lives. Just say for example, doctors, if you go on a protest, then who will take care of the people's health? If there is an emergency case, you are on a protest, that is not allowed. Same provision was recently used against Anganwadi workers. लॉ को याद रखिएगा, वी हैव एसेंशियल सर्विसेज एक्ट दैट बेसिकली गवर्न बाय द इन द कॉन्करेंट लिस्ट, एंड यूनियन लॉ हैज ऑलरेडी मेड अ लॉ व्हिच गिव पावर टू द बोथ स्टेट एंड द यूनियन टू प्रोहिबिट सम काइंड ऑफ प्रोटेस्ट, पर्टिकुलरली इन पर्टिकुलर काइंड ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड सर्विसेज. अब व्हाट इज दैट इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड सर्विसेज, द गवर्नमेंट कैन डिसाइड एट इट्स विल. द एक्ट गिव्स पुलिस द राइट टू डिटेन डेमोंस्ट्रेटर विदाउट वारंट. ये सबसे बड़ी बात है, that you can be detained without any warrant. You can be detained without any warrant in a scenario if you are belonging to some essential services. Every Indian state has its own version of ESMA with different provisions. Some state government have their own Essential Services Act. Ye union hai. This is union law. 100% applicable in case of UTs and partially applicable in case of partially applicable in case of districts, sorry, states. Why? Because concurrent list mein ek aur cheez yaad rakhiyega, when it come to executive powers, the state executive power prevail over union executive power. So union can make a law, but the rules, regulation that implement the law, state can make according to their conditions. So this is you need to remember. That's why the second line says, every Indian state has its own version of ESMA. Clear? So we have understood two things. Pehla, you have the right to protest, but not general strike. Even in your right to protest, it is curtailed for the uniformed forces and for essential services. For essential services, parliament has passed a law. You need to remember, provision. Isse zyada mat kariyega. As I told you, protest is a fundamental right under Article 19. And as I told you very importantly, that without protest, democracy dies. If you do not have a protest in your country, then you're virtually not living in a democracy, even though your constitution says you are a democracy. So protests are a key ingredient that keeps the democracy alive, because it will never happen that government of any color, doesn't matter, BJP, Congress, whatever, they will not do anything you don't like. And if you're not protesting, then it means two things. Pehla, either you are not allowed, and if you're allowed yet you are not protesting, it means you are not a citizen, you're a subject. That's the difference between a citizen and a subject. A subject never revolt against the king. A citizen revolt against the government whenever they feel that unjust things are happening. Take care, remember that. Anyway, you have an Industrial Dispute Act. It has now been engulfed under the labor laws. Government of India has made 4 labor code engulfing all labor laws. Take care. Still, you have this Industrial Dispute Act. Mein. It provides a legal framework and restriction for strike, especially for public sector employees, banking, oil, metropolitan transport, and education sector in the state jurisdiction. So, aapke paas do law ho gaye. Ek to ESMA ho gaya. Another law is IDA, Industrial Dispute Act, that also regulates and provides legal framework for protest in these sectors. Now, how it is viewed? ILO.
ILO means International Labour Organization, part of the UN system. It has a committee on freedom of association and has established principles regarding right to strike. Even ILOs recognize that in case of essential services, the member nation can curtail right to protest. Remember what I'm saying, curtail, not eliminate. Curtailment is different than elimination, but government ko aapko pata hai, government interpret them as elimination. Theek hai? But curtailment is the term. Chaliye dekh lete hai. So Anganwadis are governed by a scheme of the government of India known as ICDS. Integrated Child Development Scheme. A very, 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 very important scheme. Why? Because there are certain problems that India witness. Just for example, maternal mortality rate. What is the prime reason of maternal mortality? Kisi ko idea hai? Maternal matlab mother giving birth, getting died. There are two things most important. Please remember, maine kai baar bataya aapko. First, deficiency of IVI. Iodine, vitamin and iron. And why this deficiency? Because I told you, India is a patriarchal setup. We give preference to the male child over the girl child. As the family income reduces, the nutrition is cut from the girl and transferred to the boy. That always, matlab aapki family mein nahi hoga, but generally it happens. So, iodine, vitamin and iron deficiency. Second problem that we have is, that is the prime reason, and in this, Anganwadi has a prime role to play. Yes, second problem is, I always call this bebo culture. It's a popular term, something you call pop culture. Bebo culture means, bebo, kya naam us ladki ka, actress, Kareena Kapoor. Kareena Kapoor basically famousized that zero figure. What is happening is, ye maine aapko problem bataya, social media has led one problem in the society. Ye humne previous current affairs mein bhi kara tha. 60% of the social media users are depressed. 60% of the girls are depressed about their body and 40% of boys are depressed about their status of wealth and other things. Because social media shows you a world you want to have but cannot have. So you start following or aspiring for a world you don't want but cannot have, and you despise the world you have nonetheless. And that is becoming a prime reason in India for broken relationship, whether in family or otherwise. Because expectations are not natural nowadays. A bahut bada defect hai social media. Some countries even treat social media like a disease. Jaise South Korea mein, there is a law, Cinderella law kehte hain. Children up to an age are not allowed to use social media in the night time. Internet is cut off for them. China mein, it has been classified as a medical disease. Too much social media use. Why? Because problem kya hota hai, dekhiye, aajkal you understand your worth by the likes, comments. You post something, nobody comment. You will start feeling bad. Abhe kya farak padta hai? Koi kare na kare? How would I care? But nonetheless, the more the likes, more the comment, the more joy you feel. This is the problem we are having with social media. And that social media is propagating. This is what Economic Survey and World Health Organization has highlighted for India's case. Majority of Indian women either do not start pregnancy at good weight, or they do not gain good weight during pregnancy. What is the standard? The standard here is around 19 kgs, 18.5 something, and 19 maan lijiye. It is around 19 kg. Either you should, this is the weight you should gain during pregnancy. But India mein, the average weight gain is around 7 to 8 kgs. It's less than half. And why is it so? Same. Social media build pressure. Because what we understand, a thin, petite woman is more attractive than a fat. Fatty ka to mazaak bhi banate hain log. This is the problem we are witnessing. Jabki, dekhe, culture kaise badalta hai. In earlier days, particularly so ancient time, medieval time, mein, a beefy girl was always considered as the attractive point. Because the more the beefy you are, it means more nutrition you have, you can give better birth. Aaj ulta hi ho gaya hai. Now you consider petite as better. So, dekhe, beauty ka standard bhi time specific hota hai. Everything I told you is time specific. Today the beauty standard is white and petite. White kyun? Because Britishers ruled over us. They were white. So, we want to appear like them. Second reason is this
न्यू कल्चर ऑफ अपीयरिंग. जैसे मैंने आपको बताया था बॉयज में दैट सिक्स पैक एब्स वेरी डेंजरस बिकॉज यू लूज एंटायर फैट. थोड़ी सी भी चोट लगी यू आर डन. फैट एक्ट्स लाइक अ कुशन टू अवर बॉडी. अब यू हैव इफ यू हैव जीरो फैट. लड़के भी कोशिश करते हैं जिम जा रहे हैं डे एंड नाइट बिकॉज दे वॉन्ट टू अचीव जीरो फैट. जीरो फैट बहुत डेंजर होता है. फैट अगर आपकी बॉडी में नहीं है इवन इफ यू फॉल फ्रॉम अ बेड योर ऑर्गन्स विल बी डैमेज्ड. फैट एक्ट लाइक अ कुशन अ शॉक एब्जॉर्बर. फैट है ही नहीं बॉडी में. एंड दैट्स व्हाई एथलीट्स हैव अ शॉर्टर लाइफ स्पैन. ऑल एथलीट्स हैव अ शॉर्टर लाइफ स्पैन देन अ नॉर्मल पर्सन बिकॉज दे स्ट्रेस देयर बॉडी टू मच. क्लियर है? प्लीज रिमेंबर दिस. तो MMR के रीजन क्या है? पहला तो IBI, दूसरा दिस बेबो कल्चर ऑफ लेस वेट. एंड इसमें कौन रोल प्ले कर सकता है? आंगनवाड़ीज. आंगनवाड़ीज विल हैव ट्रेन्ड वुमन हु कैन असिस्ट यू इन योर मोस्ट इंपॉर्टेंट. दे कैन प्रोवाइड यू दीज थ्री टैबलेट्स. बहुत सस्ती होती है, मुश्किल से 5 या 10 रुपए की टैबलेट होती है ये. इट्स अ FDC फिक्स ड्रग कॉम्बिनेशन टैबलेट हैविंग ऑल द थ्री कॉम्पोनेंट. सिर्फ एक छोटी सी टैबलेट है. आंगनवाड़ीज कैन प्रोवाइड टू एवरी सिंगल हाउस इन इंडिया. बहुत कॉस्टली नहीं है, 10-20 रुपए का टैबलेट है ये. एंड गवर्नमेंट कैन इजिली अफोर्ड इट. बट प्रॉब्लम इज इंडिया में आंगनवाड़ीज आर पैथेटिकली वर्किंग. ना ही उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना ही उनके पास ऑफिस है. ऑफिस तो छोड़ो, आंगनवाड़ी लोग घर से चला रहे हैं बहुत से लोग. इट्स अ नेशनल शेम. ठीक है, अमृतकाल में यही नेशनल शेम है हमारे पास. एंड वाई इज इट सो? बिकॉज नोबडी इज फोकस्ड. जैसे फॉर एग्जाम्पल कोरोना टाइम पे वैक्सीनेशन जो एडमिनिस्टर हुए थे, आंगनवाड़ीज एंड आशा वर्कर्स प्लेड अ प्राइम रोल. बट एवरी बिलबोर्ड सेज थैंक यू मोदी जी. इट शुड हैव सेड थैंक यू आशास, थैंक यू आंगनवाड़ीज. इससे उससे कुछ खास नहीं होता, पर क्या होता? सोसाइटी में देयर स्टेटस विल इंक्रीज. व्हाई वी ऑलवेज से थैंक यू टू अवर आर्म्ड फोर्सेस. हम उन्हें क्यों बोलते हैं थैंक यू फॉर योर सर्विस? कौन सा वो मेरे घर पे आके सिक्योरिटी दे रहे हैं मेरे को? कल पुलिस वाले मुझे पीट गए थे, ठीक है, वो तो सिक्योरिटी. बट वी से थैंक यू फॉर योर सर्विस बिकॉज दे प्रोटेक्ट इंडियाज टेरिटोरियल बॉर्डर्स. जनरल थैंक यू. सेम वे में व्हेन वी से थैंक यू टू आंगनवाड़ीज एंड आशा, इससे कुछ खास नहीं होगा, लेकिन अ रेपुटेशन फैक्टर विल इंक्रीज. ऑनर एंड डिग्निटी विल इंक्रीज. चाहे पैसे ना दो, रिस्पेक्ट देने से काफी चीजें हल हो जाती हैं. बात समझ में आई? तुम्हारा प्रिंट आउट नहीं मिला? ले आओ, जल्दी लेके आओ. सो एनीवे, क्लियर है सबको प्रॉब्लम? सेकंड प्रॉब्लम वी हैज इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट. तो मेटरनल मोर्टेलिटी में टू प्रॉब्लम वी हैव अंडरस्टूड. IVI वेरी इजीली ट्रीटेबल. 20 रुपीज टैबलेट, 10 रुपीज टैबलेट, इजिली टेकन केयर. बेबो कल्चर, दे कैन असिस्ट द वुमन टू अंडरस्टैंड दैट गेनिंग वेट इज वेरी क्रिटिकल ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. वेरी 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 क्रिटिकल. एंड फर्स्ट ब्रेस्ट फीडिंग इज ऑल्सो. नाउडेज एक न्यू कल्चर देखने को मिल रहा है, वुमन ऑफन डू नॉट वॉन्ट टू ब्रेस्ट फीड. ये बहुत कॉमन है, पर्टिकुलरली इन अपर क्लास. जैसे फॉर एग्जाम्पल मैक्स, मेरे पर्सनल केस मुझे पता है, मैक्स हॉस्पिटल है, इट्स अ 5-star होटल कम हॉस्पिटल. तो इन दैट में देयर वाज अ वुमन हु शी गेव अ बर्थ एंड शी गॉट, वहां पे आपके मिडवाइफ होती हैं, शी गॉट अ मिडवाइफ टू ब्रेस्ट फीड द किड. शी डिड नॉट डू इट. वो पता नहीं उसने कहा इंस्टाग्राम ट्विटर पर पढ़ लिया होगा दैट इट डैमेजेस द बॉडी या समथिंग. जो भी है, बट दिस इज द प्रॉब्लम. इसे दो प्रॉब्लम है, यू डेवलप कैंसर. रिमेंबर ब्रेस्ट फीडिंग इज वेरी नेसेसरी. If you don't do it, it develop cancer. That is, breast cancer becomes very common. But nonetheless, kisi fark padta hai? Dikhna achha chahiye. Clear hai? That is what we need to have. Isme kaun assist kar sakta hai? Who can assist? Anganwadis. Because Anganwadis mein, it is available at a village level. Everyone has to go, including the kid and the mother. The mother ko wo bata sakte hai that, dekhe, these are the tablets, easily mil jayega aapko, I will provide. These are the vaccination you should have. These are the government scheme that will assist you. Jaise for example, you have Janani Suraksha Yojana, Government of India's scheme, in which Government of India, if you give a institutional delivery, institutional means in hospitals, Government of India gives you money for that. If you go to institutional delivery, Government of India gives you money. Why this money is given? Isliye nahi ki hame maza aa raha hai paise dene mein. Because at least you go to hospital. हॉस्पिटल जाओगे, सेफ एनवायरमेंट में डिलीवरी होगी. रिमेंबर मेजॉरिटी ऑफ द मेटल दैट हैपेंस बिकॉज ऑफ बैड डिलीवरी प्रोसीजर. अनसैनिटरी कंडीशन में डिलीवरी इज अ सर्टेनिटी टू डेथ ईदर ऑफ द चाइल्ड ऑफ द और ऑफ द मदर. ये सब बताएगा कौन इन्हें? आंगनवाड़ीज. दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू आंगनवाड़ीज आर द फर्स्ट पॉइंट ऑफ इंडियाज हेल्थ न्यूट्रिशन एंड एजुकेशन. एंड वही ठीक से काम नहीं कर रहे हैं. दिस इज द प्रॉब्लम व्हेन यू फोकस टू मच ऑन सोशाबाजी. The real things are left behind. Clear? Ab infant mein kya problem hai? The biggest problem in infant mortality
इज ट्रॉपिकल एंट्रोपैथी. ट्रॉपिकल एंट्रोपैथी, व्हाट इज ट्रॉपिकल एंट्रोपैथी? व्हेन यू गेट इल टू मच, when you get ill too much, your stomach develop, your intestine develops a habit of not absorbing food. आप खाना खा रहे हैं but your body is not absorbing it because it fears. जैसे आपके केस में देख लीजिए, if you go someplace, somebody slapped you, next day गए फिर थप्पड़ पड़ा, तीसरे दिन गए फिर थप्पड़ पड़ा, even if that place is good, you will start fearing going there. That's why schools में corporal punishment has been abolished. पहले स्कूल में टीचर क्या करते थे, corporal punishment दे देते थे कि कच्छा उतारा बेटा यहीं पे खड़े रहो. हमारे साथ हुआ इसलिए मैं पता है, ठीक है. So, इस तरह की कॉर्पल पनिशमेंट पहले हो जाती थी. इससे क्या होता था, यू डेवलप, यू गेट सो ह्यूमिलिएटेड, यू स्टार्ट फियरिंग स्कूल. नहीं होना चाहिए, यू शुड नॉट फियर अ स्कूल, यू शुड लव अ स्कूल. बट कॉर्पल पनिशमेंट में यू विल स्टार्ट फियरिंग अ स्कूल, इसलिए हमने अबॉलिश किया था. तो व्हाई इट हैपेंस, बिकॉज स्कूल इज अ गुड प्लेस बट यू फियर गोइंग टू द स्कूल. सेम हैपेंस हियर. When you get ill too much, your body start fearing absorbing food. उसे डर लगता है, क्या पता इसमें कौन सा pathogen हो. And because of this, you're eating food, but your body is not absorbing. That is what you call tropical enteropathy. और इसका main reason क्या है? Unhygienic environment. Most important, open defecation. इसमें स्वच्छ भारत अभियान has been a miracle. In this, you can give 100% credit to Modi government. जबकि स्वच्छ भारत अभियान हैज बीन रनिंग फ्रॉम बिगिनिंग, बट जितना एफर्ट मोदी सरकार ने लगाया है इसमें अनपैरेलल है. आई एम नॉट सेइंग 100% एफिशिएंट है, बट इट इज बेटर देन ऑल गवर्नमेंट्स इन द पास्ट. क्लियर? सो दीज आर द टू थिंग्स. और दोनों में फिर कौन मदद कर सकता है? आंगनवाड़ीज. आंगनवाड़ीज कैन हेल्प प्रोवाइडिंग दीज काइंड ऑफ नॉलेजेस. वी विल हैव एन आंगनवाड़ी, वी विल प्रोवाइड देम बेसिक ट्रेनिंग, वी विल प्रोवाइड देम फॉलिक टैबलेट्स, वी विल प्रोवाइड देम IVI टैबलेट्स. एंड इसमें भी बहुत छोटा सा एक मुझे याद नहीं आ रहा है, एक पर्टिकुलर एल्बेंडोजोल, एल्बेंडोजोल की ड्रॉप लगती है, टैबलेट लगती है, एंड दीज आर वेरी चीप. अब आप दो ऑप्शन है, इधर यू स्पेंड 50 rupees हियर, 20 rupees फॉर दिस, अराउंड 30 rupees फॉर दिस, और स्पेंड 50,000 फॉर अ गुड हॉस्पिटल. इफ यू डोंट स्पेंड हियर, द चिल्ड्रन विल गेट इल मोर, द मदर विल गेट इल मोर. They will have to visit hospitals. They do not cannot afford private 5-star hospitals. So of course they will go to government hospitals. And that's why our government hospitals are burdened. Majority of the patients in government hospitals are not critically ill patient. They are only minutely ill patient. पर उनका जो first point of health advantage है वो मिलता ही नहीं है. The rural areas में particularly UP Bihar particularly, if you are ill, छोटा सा आपको बुखार होगा, you have for example viral fever. तब भी वो आपको एंटीबायोटिक खिला देते हैं, टैबलेट चढ़ा दी, इंजेक्शन लगा दिए, बिकॉज दैट क्वैक डज नॉट नो मेनी थिंग्स. तो वो छोटी सी डिजीज को कॉम्प्लिकेट कर देता है. एंड देन यू रन टुवर्ड्स दिल्ली. तो दो प्रॉब्लम हुई. पहला, यू आर बर्डनिंग अ टर्शरी हॉस्पिटल लाइक सफदरजंग, एम्स, ये टर्शरी हॉस्पिटल्स हैं. दीज वर मेड टू ट्रीट बिग डिजीजेस, कैंसर एंड अदर डिजीजेस, टर्मिनली इल डिजीज. लेकिन क्योंकि हेल्थ इज अ फंडामेंटल राइट एंड एनी वे इट्स अ पार्ट ऑफ राइट टू लाइफ, तो कोई भी हॉस्पिटल इंडिया में मना नहीं कर सकता आपको. इसलिए इवन इफ यू आर कमिंग, मेजोरिटी ऑफ गवर्नमेंट हॉस्पिटल किसी में भी चले जाए, यू आस्क एनी डॉक्टर, 90% पेशेंट वो ट्रीट करते हैं, दे हैव माइन्यूट डिजीजेस जो किसी छोटे से कस्बे में भी ट्रीट हो सकती है. बट बिकॉज यू हैव पैथेटिक आंगनवाड़ी इज देयर, दे डू नॉट प्रोवाइड. एंड आशा वर्कर भी बहुत अच्छा काम नहीं कर रही है, बिकॉज दे आर पेड कितना, 5-6 हज़ार रुपये सैलरी देते हो आप उन्हें. That too linked to performance. खुद की performance नहीं देख रहे, ठीक है, 5 साल में आपने कुछ नहीं करा वो नहीं, लेकिन उनको आप परफॉर्मेंस पे कर रहे हो. एंड दैट टू, आप अगर आप में से कोई जानते होंगे कि आशा वर्कर्स को, then you can ask them. Pathetic working conditions, pathetically working conditions. और ये सस्ते alternatives हैं अमृतकाल के लिए, ये सस्ते alternatives हैं, और इसमें कोई करोड़ों की investment भी नहीं चाहिए. All you require is a very minute investment. But because you do not focus on the basics, you have to focus on the super extraordinary or superlatives, and that's why you build. जैसे कैसा कहा गया, we have built 20 aims. क्या करेंगे? चार डाले उनका. Aims की जरूरत ही नहीं है. If you have good आंगनवाड़ीज, आप 22 aims मत बनाओ, आप 20 आंगनवाड़ी बना दो, बराबर काम करेंगी. But good आंगनवाड़ीज, clear है सबको? And this scheme is ICTs.
सिग्निफिकेंस इसके लिए दे आर वेरी क्रिटिकल फॉर इंडियाज हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड चाइल्ड न्यूट्रिशन एंड मदर न्यूट्रिशन पर्टिकुलरली. तो जितने आपके इंडिकेटर यू पिक ग्लोबल हंगर इंडेक्स न्यूट्रिशन इंडेक्स किसी में पिक करिए. वी आर राइट नाउ नोज डाइविंग एंड देन गवर्नमेंट सेज दिस इज फॉरेन प्रोपेगेंडा. होगा भी आई डोंट नो बिकॉज वी ऑल जज समबडी फ्रॉम अवर वैल्यू सेटअप. जब आप किसी को बाहर मिलते हैं तो यू स्टार्ट जजिंग दैट पर्सन फ्रॉम योर वैल्यू सेटअप और बेस्ड ऑन दैट यू गिव अ जजमेंट. ये बुरा व्यक्ति है ये अच्छा व्यक्ति है बिकॉज योर वैल्यू सेट डिक्टेट्स कि ये बुरा व्यक्ति है या अच्छा व्यक्ति है. सेम वे फॉरन में द फॉरन पीपल हु आर पब्लिशिंग दिस इंडिकेटर्स दे आर जजिंग इंडिया फ्रॉम देयर वैल्यू सेटअप. तो ऑफकोर्स इट इज बायस्ड बट इट डज नॉट मीन इट इज अनट्रू. आप डिस्प्यूट ये कर सकते हैं यू ऑफकोर्स यू कैन से इट इज बायस्ड एंड आई अग्री इट इज बायस्ड बट यू से दैट इट इज अनट्रू तो फिर आप गलत बोल रहे हैं. इट इज ट्रू येट बायस्ड. क्लियर? और इसके लिए आप कैसे कर सकते हैं आप rather than blaming someone for defaming your government, आप अगर इस पर फोकस करेंगे योर गवर्नमेंट डू नॉट नीड टू डिफेंड एनीथिंग. पर प्रॉब्लम यहाँ पे क्या आती है इससे वोट नहीं आते हैं. ये मेन प्रॉब्लम है. यू विल वोट फॉर अ टेम्पल एंड अ मॉस्क मोर देन यू विल वोट फॉर एन आंगनवाड़ी. गवर्नमेंट हैव ट्राइड इन पास्ट देयर हैव बीन न्यूमरस केस स्टडीज वेयर अ गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट विच वर्कड ऑन दीज पैरामीटर लूज द इलेक्शन टू अ गवर्नमेंट विच वॉज ओनली पॉपुलिस्ट. जो काम नहीं करती थी पर शोशाबाजी बहुत अच्छा कर लेती थी. And that's how they government was. तो इसे पॉलिटिशियन को क्या समझ में आया क्यों मैं अपना टाइम वेस्ट करूं. Why should I waste my time on आंगनवाड़ी जब आप मुझे वोट फिर भी दोगे तो मंदिर के नाम पे. तो मैं क्यों अपना टाइम वेस्ट करूं. अपना टाइम भी बचाता हूं वोट भी मिल जाएंगे. This is the fundamental problem India is witnessing. People are not interested and even if they get the services they are more into shoshabaji. The more appeasement, the more religion, the more caste, the more gender, the more religion. जैसे बिहार में डायलॉग था बिहारी वर्सेस बिहारी. बिहारी वर्सेस बिहारी मतलब बिहारी चाहे कितना भी बुरा हो वर्सेस बिहारी नहीं चाहिए हमें. ठीक है लॉजिक वो वी शुड चूज द बेस्ट वन. इफ बीजेपी इज डूइंग अ गुड वर्क वी शुड वोट इट. डजंट मैटर इट इज आउटसाइड ऑफ बिहार. कौन सा बिहारी उन्होंने बहुत अच्छा कर लिया बिहार के लिए आज तक. यू आर आस्किंग स्पेशल स्टेट कैटेगरी. शर्म आनी चाहिए तुम्हें. पानी में डूब मरना चाहिए. 75 साल बाद भी यू आर सेइंग गिव अ स्पेशल स्टेट कैटेगरी. क्या किया 75 साल में. गुड़िया उखाड़ी तुम लोगों ने. बात समझ में आई. That is what we need to understand. That's why Anganwadi. मैं तस्वीर इसलिए दे रहा हूँ because Anganwadi is a very, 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 very important. And any of you become IAS or something, please focus on Anganwadi. जो आप थोड़ा बदलाव चाहते हैं ना सोसाइटी में बड़े काम आप कर नहीं पाओगे नेता करने नहीं देंगे. इसमें आप कुछ करोगे ना तो कोई बुरा भी नहीं मानेगा. Government of every color, if you will work for Anganwadi and Asha worker, कोई बुरा नहीं मानेगा आपके बारे में. But if you start doing big things and go against the government policies, अगले दिन ट्रांसफर होगा यवतमाल में. ठीक है क्लियर है. तो दैट्स व्हाई यू नीड टू रिमेंबर दीस थिंग्स. चलिए जल्दी से देखते हैं व्हाट इज द स्कीम. इट इज अ प्रोग्राम ऑफ वुमन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री. चलिए एनीवे क्लियर है प्लीज. हाँ समर्था आप तो पक्का करोगे. देखिए तो वुमन एंड इट इज अंडर वुमन एंड रिमेंबर द मिनिस्ट्री नेम बिकॉज दो मिनिस्ट्री में ऑफन यू गेट कंफ्यूज मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड मिनिस्ट्री ऑफ वुमन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट. क्योंकि कुछ प्रोग्राम्स विच आर फॉर वुमन एंड चिल्ड्रन आर अंडर मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस. तो कई बार आप कंफ्यूज होते हैं कौन सी मिनिस्ट्री है. तो ये कंफ्यूजन याद रखिएगा इट इज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ वुमन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट नॉट अंडर सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री. ठीक है एंड इट कवर्स चिल्ड्रन अंडर द एज ऑफ 6. क्यों मैंने आपको बताया 6 to 14 आर कवर्ड अंडर राइट टू एजुकेशन. और उसके साथ हम उन्हें क्या क्या एक और चीज देते हैं मिड डे मील. बहुत प्यारी स्कीम है मिड डे मील. वाई वी प्रोवाइड दिस बिकॉज वी टोल्ड टू द इंडियंस सेंड योर किड टू द स्कूल. दे सेड वी हैव टू वर्क हाउ कैन वी सेंड. तो हमने कहा खाना भी हम देंगे. इससे हमने दो चीज अचीव कर ली न्यूट्रिशन हेल्थ एंड एजुकेशन. बाय जस्ट प्रोवाइडिंग अ गुड क्वालिटी मिड डे मील वी अचीव 3 targets एट वन इंस्टेंस. बेटर स्कीम इसीलिए 6 to 14 इज बेटर कवर्ड क्योंकि मिड डे मील स्कीम मिड डे मील इज जनरली प्रोवाइडेड गुड. एक दो एक्सेप्शन मिल जाते हैं हमें कि कभी कुछ खिला दिया कुछ खिला दिया हियर दैट इन न्यूज बट जनरली मिड डे मील बहुत अच्छा काम कर रहा है. इट्स द मोस्ट सक्सेसफुल स्कीम गवर्नमेंट हैज एवर लॉन्च्ड अलोंग विद राइट टू एजुकेशन. एंड दैट्स व्हाई ICDS कवर लेस देन 6 बिकॉज 6 to 14 आर ऑलरेडी कवर्ड इन मिड डे मील स्कीम एंड राइट टू एजुकेशन. क्लियर. इट ऑल्सो कवर्स प्रेगनेंट एंड ऑल प्रेगनेंट एंड लैक्टेटिंग वुमन. सो देयर आर 3 फोकस हियर चिल्ड्रन अंडर 6 प्रेगनेंट एंड
lactating woman. So please remember, only three people are focused here. And it was launched in accordance to national policy for children. And the year of launch, dekh lijiye, it is 1975. 70s, yaad rakhiye. 1970s, because Indira Gandhi gave a slogan of Garib Hatao. Theek hai. Oh, aisi hai, Garib Hatao, Garib Hatao, same hai. Theek hai. So Indira Gandhi gave a slogan of basically Garibi Hatao, and she always highlighted the biggest problem India witnessed is the poverty, because Gandhiji has said poverty is the worst form of violence. There is no bigger form of violence than poverty. Theek hai? And as you know, it is the world's largest program for early childhood development. It is a community-based workers and helpers, something you call Anganwadi's workers. Theek hai? Anganwadi basically means courtyard in English. What are the packages? ICDS is a package of 6 services. You have to remember all the 6 services. Supplementary nutrition for the children who will come here. Take a second. Non-formal preschool education. This preschool education is for children. Immunization means vaccination. Health checkups, both for the woman, the lactating and pregnant woman, plus the children. Referral services. Referral matlab samjhe. You have some disease, something, so they refer you. Go to this government department, go to there. Hame pata hai, we can patch you. You will get the service. Last is nutrition and health. So, dekhe, basically, agar main 6 services ko agar main proper kar lu, to Amrit Kaal apne aap aa jayega. Look at all the 6 services. It will cover everything you can imagine. And I always remember, from 3rd trimester to 1000 days, third trimester to the 1000 days are the critical period of a children's life. Us period mein, if you provide good nutrition means good health. Good health means better schooling. So two alternatives. Ya to invest kar lo 1000 days mein, ya fir uski baaki zindagi mein aap sarkari hospital, school banate raho. Clear? So ye 1000 days bahut critical hota. Third trimester to the 1000 days. Is 1000 days mein government has to immunize you against all known diseases, vaccination program, provide you nutritional food, provide assistance to the families to understand what is nutrition and why it is important. Because majorly we take it for granted. Clear? And all these schemes, if you see, all these components, if they are properly implemented, will do the miracle we all want. Clear? Ab aage badhte hain. Ab there are some schemes under ICDS. Which have been launched under ICDS. Dekh lete. Pehla to aapko pata hai, Anganwadi centers. Anganwadi centers are the village's first point of contact for nutrition, health and early learning. For both the parents as well as the kid. They additionally offer basic healthcare services in Indian villages. And they are the part of India's public healthcare system. India ka jo public healthcare system hai, usme sabse niche aapko milte hai, ashas and Anganwadis. They are India's foot soldiers. They are the people who are responsible for everything. Iske upar sab ko jata hai. Iske upar you have primary health center, then community health center, then district hospitals. That's how the system works. So the basic and the foot soldiers of India's health and nutrition are ashas and Anganwadis. Focus on these two and you do not have to criticize any indicator ever. Next scheme under ICDS. Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana. What is this Matru Vandana Yojana? It is a maternity benefit program that provides conditional cash transfer to a pregnant and a lactating woman of 19 years and above for the first 2 live births. You have to rot learn them. Isse zyada mat padhna. Kafi hai itna. It is more than sufficient. It's a conditional maternity benefit program. Isme around 5,000 rupees are paid to a pregnant and a lactating woman above 19 years of age. Above 19 years, humne kyon rakha? So the child marriages are not covered and you are not inclined to have child marriages. And it covers only 2 live births. So the family planning happens. Okay, do cheez humne achieve karne ki koshish kari hai. And conditional kyun hai ye? You will get this assistance only when you register yourself to a government hospital. Get pregnant, you have to register yourself to a hospital, you will get a card known as mother and child welfare card. A card milta hai proper mother and child welfare card. Usme everything is written.
कि दीज आर द सर्विसेज एवरीवन इज एंटाइटल्ड, उसमें सारा कुछ लिखा होता है कि ये वैक्सीन है कब लगेंगी, ये भी मेंशन होता है इसमें कि आफ्टर टू डेज, थ्री डेज, वन मंथ, टू मंथ, ईयर, इट इज रिटन स्पेसिफिकली दीज आर द वैक्सीन कब कब लगेंगी एंड एवरीथिंग इज अवेलेबल इन दैट हॉस्पिटल. सो ऐसा नहीं है कि इन लास्ट 75 ईयर्स हमने कुछ किया नहीं है. किया है हमने, बहुत कुछ किया है. ऑफ कोर्स इट हैज सम वीकनेसेस, फोकस थोड़ा और बढ़ाना पड़ेगा, बट नॉनदलेस इट इज वेरी गुडली अवेलेबल. ठीक है, इट इज अ सेंट्रली, प्लीज रिमेंबर, इट इज अ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड, मतलब देयर इज अ कॉस्ट शेयरिंग बिटवीन द यूनियन एंड द स्टेट्स. इट इज इन द रेशियो ऑफ 60-40 फॉर स्टेट एंड यूटी विद लेजिस्लेचर. नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट एंड 3 हिमालयन स्टेट के लिए इट इज 90-10 एंड यूटीज विदाउट लेजिस्लेचर के लिए इट इज 100%. सो इट्स अ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड, नॉट अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम. सेंट्रल सेक्टर में यूनियन प्रोवाइड्स द एंटायर मनी. As I told you, it provides how much amount? Around 5,000 in 3 installment. इसको आपको एक और चीज से क्लब करना पड़ेगा. इसके साथ एक और चीज है, इसके तहत नहीं है, अलग से है. That is National Food Security Act. That is also aims to the same thing. National Food Security Act covers 67% of India's population, 75% rural and 50% urban. उसमें component है, known as take home ration. NFSA में कॉम्पोनेंट है जिसका नाम है टेक होम राशन. इसके तहत वट एवर फूड यू आर एंटाइटल्ड, वो तो मिलेगा ही मिलेगा राशन कार्ड के तहत. इफ यू हैव अ प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग वुमन एंड यंगली बॉर्न किड, तो आपको एक्स्ट्रा में यू विल गेट अ राशन टू टेक होम. और कैब अ कुक्ड फूड भी मिलता है. इफ यू हैव अ प्रॉब्लम ऑफ कुकिंग द फूड, तो कुछ स्टेट आपको कुक करके प्रॉपर फूड देती है. जैसे फॉर एग्जाम्पल तमिलनाडु का बहुत अच्छा अम्मा कैंटीन वगैरह उन्होंने स्टार्ट किया था, वेरी सक्सेसफुल. अम्मा कैंटीन में यू कैन गेट एंटायर डे मील्स, आई थिंक 12-13 रुपए ऐसे कुछ होता है, वेरी नॉमिनल प्राइस एंड इट्स अ वेरी हाई क्वालिटी फूड. इट्स अ वेरी गुड मॉडल. ठीक है, एंड 5,000 रुपीज विल बी ट्रांसफर डायरेक्टली टू द लैक्टेटिंग मदर और द प्रेग्नेंट वुमन यूजिंग डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर मोड. चलिए अब थर्ड देखते हैं. थर्ड स्कीम अंडर ICDS, नेशनल कैश स्कीम. अब ये किस लिए है? फॉर द वर्किंग क्लास. Because if a woman is working, she still has to take care of the kid. Because 1,000 years tak breastfeeding is compulsory. Starting 6 months, the breastfeeding is savior for both. The woman does not develop the cancer, the breast cancer, and the child get the nutrition. Because 6 months starting mein breastfeeding is very compulsory. A problem kya hai? Lower class. Lower class mein the female also works outside along with the male. Us case mein problem aata hai, bachche ko rakhe kahan? इसके लिए गवर्नमेंट स्कीम लाई ये वाली. इसके तहत चिल्ड्रन ऑफ द वर्किंग मदर्स, इट इज बीइंग इंप्लीमेंटेड बाय सेंट्रल सोशल वेलफेयर बोर्ड. इट कवर्स 6 मंथ से लेके 6 ईयर. 6 मंथ तक वी अज्यूम. देखिए, अंडर प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना यू विल गेट 5,000 रुपीज. वी अज्यूम इट विल बी सफिशियंट टू कवर. रूरल एरियाज में बहुत होता है अमाउंट. To cover at least 6 months. 6 months because it is compulsory to breastfeed. After that, when you go to the offices, we will cover up to your 6 years. Why? Because after 6 years, right to education is there. So 6 years tak hum cover kar denge. 6 years tak you will have a crash. Wahan pe aapko kya kya milega? You will get nutrition, emergency medicine and other services. Anganwadi ke saath saath yahan pe bhi aapko milega. 6 ke baad to aapko pata hai. 6 ke baad you have schools. वहां पे यू गेट मिड डे मील एज वेल एज द एजुकेशन. क्लियर? तो प्रॉपर हमने सिस्टम बिठाया हुआ है, बस गवर्नेंस की प्रॉब्लम है, बाकी सब चंगा है. क्लियर? चलिए आगे देखते हैं. फोर्थ स्कीम फॉर एडोलेसेंट गर्ल्स. अब इसमें क्या है? इट इज बीइंग इंप्लीमेंटेड थ्रू द स्टेट गवर्नमेंट इन यूटी विद 100% फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द स्टेट. इसका मतलब इट्स अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम. इट्स अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम. इसमें क्या करा जाता है? Nutrition is being given in the form of take-home ration or hot-cooked meal for all adolescent girls. Why only girls? Because मैंने आपको बताया, when the family has less income, they prioritize boys' nutrition over the girls' nutrition. इसलिए हमने क्या करा? We will give you, एक तो आपको देखिए 5,000 रुपए मिलेंगे under your प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, plus आंगनवाड़ी से you will get ration and other services. Plus, if you are a working woman, you will get national crash. Plus,
because girls are often neglected. If you take the food at the home, it is often the girls who do not receive it. The boys receive it first. तो उनके लिए स्पेशल हमने एक कंपोनेंट बना रखा है. इसका नाम है स्कीम फॉर एडोलेसेंट गर्ल्स, जिसमें ऑल एडोलेसेंट गर्ल्स विल गेट टेक होम राशन, और इफ टेक होम राशन वी फील इज नॉट फीजिबल, तो वी विल गिव ऑलरेडी कुक्ड फूड. ठीक है. इट हैज नॉन न्यूट्रिशनल कंपोनेंट आल्सो, फोकसेस फ्रॉम 11 टू 18. बेसिकली हेल्थ चेकअप वगैरह, एजुकेशन, वोकेशनल एंड अदर ट्रेनिंग्स फॉर एडोलेसेंट गर्ल फ्रॉम 16 टू 18 for vocational trainings. And why is it so? देखिए आंगनवाड़ी अभी भी बहुत important है. Because the prime reason girls drop out of the school क्या है? Menstruation. बिल्कुल सही. When menstruation start, you do not have a proper place to clean and a safe place to clean. You often start eating less. Because defecation and other things have to be done. You start eating less, drinking less, plus menstruation. So you drop out. Major reason of dropping out of the school is menstruation, and then you do not have sanitary pads. That's why government, some state government provides sanitary pad in the schools also. Government mein, private mein se kuch nahi hai. Theek hai? Very good. Next, integrated child production. So abhi tak jitni scheme thi, in that we have covered everyone, particularly the kids who have families. Now what about the kids who do not have families? उनके लिए हमने लॉन्च किया है ICPS. Under this, it is the part of Convention on the Rights of the Children, United Nations Convention. We are signatory to this convention. इसके लिए आपको शायद पता भी होगा, ये नंबर लॉन्च किया गया है. मिलता है नहीं मिलता मुझे नहीं पता. 1098. Under this, if you see any child begging or something, you can call here. They will arrange some takeover or अगर इंटरेस्ट होगा उन्हें तो. इस स्कीम में तीन कंपोनेंट है, प्रोग्राम फॉर जुवेनाइल जस्टिस, इंटीग्रेटेड प्रोग्राम फॉर स्ट्रीट चिल्ड्रन एंड होम फॉर द चिल्ड्रन, शिशु गृह. अब सेम प्रॉब्लम जो आंगनवाड़ी के साथ है, मेजॉरिटी ऑफ द प्लेस में शिशु गृह है ही नहीं. नाम के हैं, पेपर पे है, प्रॉपर है, रियल लाइफ में है नहीं. है भी तो देयर इज अ बिग प्रॉब्लम ऑफ असॉल्ट्स. ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस आती है, बिकॉज चिल्ड्रन आर अनसिक्योर. ठीक है, अब वो अडल्ट की तरह दे कैन नॉट इन्फोर्स देयर राइट्स. चिल्ड्रन के केस में क्या होता है, इवन इफ दे गो टू शिशु गृह, मेजरली आपके जुवेनाइल सेंटर्स जो होते हैं, आप हर दिन न्यूज सुनते, जैसे आई थिंक हरियाणा में कहां एक न्यूज आई थी, राजस्थान की कहीं पे थी, देयर वाज 6 और 7 जुवेनाइल सेंटर बीइंग रन बाय अ पर्सन एंड दे वर सेक्सुअली अब्यूजिंग द गर्ल्स देयर. बिकॉज इट गॉट लीक समहाउ, किसी ने बता दिया होगा, सम गुड पर्सन. एंड इवन दिस इज वेरी कॉमन न्यूज. तो हमारे जुवेनाइल सेंटर्स हैं, और ये ऐसा क्यों है कि इतने बुरे हालात है, बिकॉज वी आर वेरी बिजी इन अवर लाइफ. कौन सोचेगा इनके बारे में. गवर्नेंस की फिर प्रॉब्लम आ जाती है. देखिए एवरीथिंग अल्टीमेटली कम्स टू गवर्नेंस. इफ यू हैव प्रॉपर इंस्टीट्यूशन, इंडिपेंडेंट पीपल सिटिंग इन दोज इंस्टीट्यूशंस, यू कैन हैव थिंग्स. बट मेजरली इंस्टीट्यूशन में पीपल हु सिट आर इन्फ्लुएंस्ड एंड कनेक्टेड. जो इंडिपेंडेंट होते हैं ना, रेयरली दे गो टू द प्लेसेस. आप IAS बन जाओगे इफ यू आर इंडिपेंडेंट एंड यू गवर्नमेंट डज नॉट लाइक यू. डजंट मैटर हाउ ऑनेस्ट यू आर, you will never get effective powers. कहने को आपका प्रमोशन होता रहेगा, सैलरी बढ़ती रहेगी. You will be DGP, पर करते क्या है, फाइलें साफ करते हैं. DGP of files. DGP करते क्या है, ट्रेनिंग प्रोवाइड कराते हैं, ट्रेनिंग सेंटर भेजते रहते हैं लोगों को, जाओ नए बच्चों को ट्रेन करो. ठीक है. और ऐसा होता भी, जैसे इफ यू रिमेंबर यूपी में रिसेंट में एक सीन हुआ था, देयर वाज सम कावड़िया, कावड़ यात्रा वाज गोइंग ऑन, देयर वाज सम हल्ला गुल्ला, द एसपी ऑफ दैट डिस्ट्रिक्ट, ही स्टॉप द रॉयट्स विद इन आई थिंक 2 to 4 hours. He was rewarded by a transfer. ठीक है. So he stopped the riots. अगर वो भी चाहता तो चुपचाप बैठ सकता था, लड़ते रहो मरते रहो, मेरे बाप का क्या जा रहा है. But he stopped that entire thing. SP था and he stopped it within 2 to 4 hours. Problem ये थी कि he acted against whom? Kavadiyas. Hinduism. And the government is Hindutva. How can they tolerate? And ultimately he was transferred for the good work. अब आप imagine कीजिए, इसके बाद जो SP उस district में आएगा, उसकी हिम्मत होगी कभी? He will never touch it. He will like मरो जियो मेरे जाने. ठीक है. तो these are the problems we face. क्या कर सकते हैं. चलिए अगला देख लेते हैं. National Nutrition Mission, पोषण अभियान. देखिए everything that we have done here is very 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 important. आप mains में, prelims में chances कम है, पर mains में you will surely have to write these things. इसके बिना आप कोई आंसर लिख ही नहीं पाओगे. ये आएगा ही आएगा, मान के चलिए. पोषण अभियान, इट हैज सेट द टारगेट ऑफ रिड्यूसिंग स्टंटिंग टू
from 39 as per NFHS to 25. Stunting. Stunting माने you have less weight according to your height criteria. Wasting का मतलब होता है stunting होता है मेरे ख्याल में age to height criteria और wasting होता है weight to height criteria. ठीक है तो stunting 39% stunting 39% of our children are stunted. Not a good news. We want to reduce it to 25%. So, इसमें basically these are the setups. I real-time monitoring of Anganwadis if they are present, incentivizing the state and UT for meeting the targets, setting up nutrition resource centers. Basically, Anganwadis ही होंगी. Anganwadis को we will give a fancy name, nutrition resource center. तो दो board लग जाएंगे वहाँ पे, एक Anganwadi का और एक nutrition resource center का. बदलेगा कुछ नहीं. अगला involving जन आंदोलन by their participation. Most important इसमें है social audits. ये अच्छा है. Social audit means when people them depend करता है issue कहाँ transfer किया जा रहा है आपका. Transfer अच्छा भी होता है बुरा भी होता है. Promotion अच्छा भी होता है बुरा भी होता है. ये मान लेते हैं you are SP, you are being promoted to DIG, सुनने में अच्छा लगेगा. But your powers are being taken and you are sent to the filing department. तो वो promotion भी demotion actually में. That's government always, government organization में हर जगह कुछ ऐसी position रखी गई है. They are known as punishment positions. जब भी government के साथ mess करते हैं तो आपको ऐसी जगह भेजा जाता है जहाँ पे आप खुद ही परेशान हो जाते हैं. If you have seen that movie, तो series आई थी उसके ऊपर, that बिहार में कोई बिहार डायरीज वगैरह जो लिखा था, खाकी yes. उसमें दिखाया गया he was transferred to the places where he even thought of resigning from the services. ठीक है इतना परेशान किया गया ultimately, but ठीक है resign नहीं किया. बाद में he was terminated from the service on corruption charges. कमाल देखिए series आई termination. ठीक है basically he was terminated because he divulged some special information. उस series में जो seniors हैं खासकर एक particular व्यक्ति अखंड corrupt दिखाया गया. ठीक है तो जो भी नाम था उसका तो बुरा तो मानना ही था उस व्यक्ति को यार मेरी तुमने डिफेमेशन किया है तो हो गया ये सब. एनीवे तो ठीक है दिस इज द एनालिसिस. लेट्स सी द इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस अ फ्लैगशिप अड्रिफ्ट. फॉर्मर आईएएस ऑफिसर केआर वेणुगोपालन हैज एक्सप्लोर्ड द प्रॉब्लम्स ऑफ आईसीडीएस फ्रॉम सोशल ऑडिट कंडक्टेड इन अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट. तो अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट में एक सोशल ऑडिट हुआ था. From there he tried to find out क्या problem है. He wrote a book. Book का नाम क्या है? ICDS, a flagship, a drift. इसकी book का नाम है. In that book he has highlighted what is wrong with ICDS. जो मैंने majorly आपको बता ही दिया है, पर एक बार देख लेते हैं. पहला program ये है कि less than half of the funds are spent. अगर आप 100 पे रख रहे हो तो सरकारें 50 ही खर्च करती है. Interest ही नहीं है. ठीक है? So less than half of the funds. एक तो fund भी कम है. ऊपर से जो है उसका भी आधा खर्च होता है. सेकंड, जैसे प्रधानमंत्री मैत्रु वंदना योजना में 5,000 रुपए मिलते हैं, ओनली 1/3 ऑफ द एलिजिबल बेनिफिशियरी रिसीव इट. एलिजिबल है उसके 1/3 को ही रिसीव होता है. उसके अलावा द बिगेस्ट फेलियर इज टू रेज अवेयरनेस, जिसके कारण देयर आर टू मेनी एक्सक्लूजन एरर्स. पीपल हु डिजर्व द स्कीम आर अनएबल टू अवेल द स्कीम, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है देयर इज अ स्कीम. और पता कैसे लगेगा जब थैंक यू मोदी जी करोगे, तो पता तब लगेगा ना जब आप थैंक यू आशा बोलोगे. बिल बोर्ड में अगर आशा लिखा होगा तो कोई व्यक्ति सोचेगा ये आशा क्या है. जैसे मुझे भी नहीं पता था आशा कोई चीज होती है, लिटरली आई एम टेलिंग यू, क्योंकि दिल्ली में ये सब नहीं होता. रूरल एरियाज में शायद आपको पता होगा, अर्बन एरियाज में किसी को नहीं पता होता. वी आर सेल्फ सेंटर्ड पीपल. ठीक है तो हमें नहीं पता दुनिया के बारे में. सो व्हेन आई स्टडीड फॉर सिविल सर्विस तब मुझे पता लगा कि आशा भी कोई चिड़िया का नाम है. ठीक है एंड द प्राइमरी रीजन क्या है? Why there is no awareness? Because Anganwadi is the least interested to do this. Obviously बात है यार, you are not motivated. आपको ना हम पैसे दे रहे हैं ना सैलरी दे रहे हैं, आंगनवाड़ी का नाम दे दिया है. तो हाउ वुड यू बी मोटिवेटेड टू वर्क? ऊपर से वैक्सीन लगानी है तो तुम्हें भेज दो. ठीक है कोई कोई प्रोग्राम होना है तुम्हें भेज दो, इलेक्शन हो रहा है तुम्हें लगा दो, हर चीज में हम तुम्हें इस्तेमाल कर रहे हैं. योर प्राइम फोकस, जैसे टीचर्स का प्राइम फोकस इज ऑन टीचिंग, आंगनवाड़ी प्राइम फोकस इज ऑन हेल्थ न्यूट्रिशन एंड प्राइमरी प्री प्राइमरी एजुकेशन. आशा फोकस इज ऑनली ऑन हेल्थ. भाई तीनों का इस्तेमाल कहाँ होता है? एवरी गवर्नमेंट की. बैंक अकाउंट खुलवाने हैं जाओ भाई तुम खोल दो. ठीक है वैक्सीन में लगाने हैं जाओ भाई तुम चले जाओ. ठीक है पेड लेबर बना दिया है मैंने, देते 6,000 रुपए साल का काम करवाते हैं इनसे. तो
तो कैसे मोटिवेशन आएगा? ठीक है, ऊपर से टू मच पॉलिटिक्स. तो दिस इज द थिंग ही हैज फाउंड, दिस लैक ऑफ अवेयरनेस. एंड व्हाई दिस लैक ऑफ अवेयरनेस? बिकॉज देयर इज टू मच लेथार्जी ऑफ द आंगनवाड़ी वर्कर्स. दे डू नॉट कंडक्ट पीरियोडिक हाउस टू हाउस सर्वे. कंडक्ट करना चाहिए पीरियोडिक हाउस टू हाउस सर्वे टू सी हु इज हाउ मेनी चिल्ड्रन आर येट बॉर्न, प्रेग्नेंट कितने हैं, हु आर गोइंग थ्रू द प्रोसेस, किसको सर्विसेज मिल गई, किसको नहीं मिली. दे हैव टू डू दिस, पर करते ही नहीं क्योंकि मोटिवेशन ही नहीं है, ना पैसे है ना मोटिवेशन है. नेक्स्ट, और इसमें कास्ट एंगल भी है, पर्टिकुलरली एससी एरियाज में, शेड्यूल कास्ट एरियाज में, बिकॉज द अदर पीपल थिंक दैट दीज आर पॉल्यूटेड एरियाज, वो जाना नहीं चाहते, तो कास्ट एंगल भी इसमें इन्वॉल्व हो जाता है. नेक्स्ट इज न्यूट्रिशन इंटरप्शन. सो थ्री प्रॉब्लम वी अंडरस्टूड. पहला, फंड विच आर एलोकेटेड नॉट स्पेंड. दूसरा, बेनिफिशियरी आर नॉट अवेयर एंड आर नॉट अवेलिंग द सर्विसेज. तीसरा प्रॉब्लम, मोस्ट इंपॉर्टेंट, न्यूट्रिशन इंटरप्शन. न्यूट्रिशन इंटरप्शन मतलब इस महीने मिल गया खाना, अगले महीने नहीं मिला. अश्योरेंस नहीं है. गवर्नेंस में यू विल स्टडी दैट वन ऑफ द की फीचर ऑफ अ अश्योर्ड और गुड गवर्नेंस इज अश्योर्ड डिलीवरी. अश्योर्ड डिलीवरी इज नेसेसरी. टुडे यू हैव द फूड, टुमारो यू डोंट हैव द फूड. तो इमेजिन गवर्नमेंट सेज यू सिट एट होम, ब्रेस्ट फीड द किड एंड वी विल प्रोवाइड यू मनी. उन्हें भरोसा ही नहीं तुम्हारी बात पे. उन्हें लगता है तुम आज तो दे दोगे, कल कौन देगा. If government is able to convince, भाई हमने बोला है तो हम करेंगे, then the woman is like, okay, fine. And the family is like, okay, fine. Problem ये है, इस महीने आया तो अगले महीने नहीं आया, अगले महीने आया तो उसके महीने का पता ही नहीं. तो ऐसे में क्या होता है, nobody trusts government promises. And that's why they do not avail the services. Because they feel it is too much effort and less advantages. ठीक है, that's why it is called nutrition interruption. बाकी मैंने बताई दिया, एजुकेशन कंपोनेंट इज अंडर वैल्यूड बिकॉज लार्ज नंबर ऑफ आंगनवाड़ीज आर इन्फ्लुएंस्ड पीपल. क्या होता है, वही आपके कार्यकर्ता हैं, वही कार्यकर्ता के कोई भाया चाया ताया माया, उन्हीं को आपने आंगनवाड़ी बना दिया है. मेजोरिटी ऑफ आंगनवाड़ीज आप पता कर लेना, दे आर ऑफन द रिलेटिव्स ऑफ द कार्यकर्ता ऑफ द पार्टीज. ऐसे लोग सिर्फ आंगनवाड़ी बनते हैं टू हैव द मनी. जो भी थोड़ा बहुत पैसा आता है, दे एम्बेसल इट. दिस इज द प्रॉब्लम. नो डाउट अदिति, आई एम सेइंग आशा वर्कर्स काम कर रही हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. जी आपको वैक्सीनेशन इतने सारे लगे, पूरे 140 करोड़ भारतीय को जो कवर किया, किसने करा? मोदी जी हर जगह थोड़ी ना गए थे जैसे लगाने, ना ही कोई सीएम गया था क्या? नहीं, मोदी जी गए थे, तुमने देखा नहीं था, वो धक्के आए हुए थे ठीक है, ताकि उन्हें पहचान ना पाए. ठीक है, एनी वे, बट आशा वर्कर्स लिटरली दे वेंट डाउन. And they literally work. आप कोई भी documentary देख लेना, आशा workers goes to the places which are inaccessible. They literally go to the places and provide services. और government चाहे तो कुछ भी कर सकती है, याद रखिएगा. For example, Election Commission of India set up electoral voting machine for one person in Gujarat. गुजरात में एक कोई protected forest है, वहाँ पे एक लौता व्यक्ति रहता है, उसके लिए वहाँ पे बूथ लगाया जाता है. We go to Ladakh, Election Commission एक एक व्यक्ति के लिए दूर दूर जाके voting machine लगाता है. अगर आप पैसे देंगे, पावर्स देंगे, तो कर सकते हैं. इलेक्शन कमीशन ऑटोनोमस इंडिपेंडेंट है, इसलिए वो ये काम कर पाता है, वो गवर्नमेंट के अधीन नहीं आती. इफ इट वुड हैव बीन अंडर गवर्नमेंट, तो कहती छोड़ो यार, क्या वोट डालोगे तुम. ठीक है, चलिए, एनीवे. बाकी मैंने आपको बताई दिया, दे हैव डिसमली इनएडिक्वेट फैसिलिटीज वगैरह. तो दीज आर द स्टैंडर्ड प्रॉब्लम्स. सो व्हाट आर द सॉल्यूशन? फर्स्ट इंकरेज, फर्स्ट increase their reputation. First point, by spreading awareness. Government जो understand ad चलाती फिरती है इधर से उधर कि हमने ये करा वो करा, इससे बढ़िया ये चलाओ. Who is Asha workers? Indians को अगर नहीं पता है Asha workers कौन है, आंगनवाड़ी कौन है, तो इससे ज्यादा sad story क्या हो सकती है. First, increase awareness among the Indian की कोई चीज है जिसका नाम है आंगनवाड़ी और Asha workers. दूसरा, they must be aware about कि ये क्या काम करते हैं. तीसरा, proper salaries. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो बजट होता है उसमें और स्टेट का दो कंपोनेंट होते हैं, चार्ज्ड एंड मेड आउट. चार्ज एक्सपेंडिचर आर द एक्सपेंडिचर वेयर नो वोटिंग टेक प्लेस, इट्स ऑटोमेटिक. जैसे सुप्रीम कोर्ट जजेस सैलरीज, दे आर ऑटोमेटिकली टेकन आउट ऑफ द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, उसमें वोटिंग नहीं होती. ये क्यों करा गया? ताकि गवर्नमेंट कैन नॉट स्टॉप द मनी. सेम तरीके से वी नीड टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन एंड वी इंक्लूड आशा वर्कर्स एंड आंगनवाड़ीज in charged expenditure. It means government cannot stop their salaries
it will be automatically debited from consolidated fund of state and in India and directly go to their account. चाहे बजट पास हो या ना हो, एटलीस्ट दिस मिनिमम वी कैन डू. और ज्यादा भी नहीं खर्चा आएगा यार. कितना देते हो आप? मुश्किल से 10,000 रुपए देते हो एक आंगनवाड़ी वाले को. 10,000 रुपए पर पर्सन यू कैन इजिली अफोर्ड. क्लियर? बहुत बड़ा एक्सपेंडिचर नहीं है, बहुत छोटा सा एक्सपेंडिचर है. इट इज 1/4 ऑफ व्हाट यू स्पेंड इन पार्लियामेंट. आपको पता पार्लियामेंट का एक सेशन 10-10 करोड़ का पड़ता है हमें एक दिन. यस, 10-10 करोड़ का पड़ता है एक दिन का पार्लियामेंट का सेशन. और करते क्या वहां पे वो गाली गलौज? ठीक है, नहीं एक्सप्लिसिट नहीं है, ज्यादा भी हो जाता है कई बार. डिपेंड करता है कितनी कुर्सियां तोड़ी है. तो ज्यादा कुर्सी तोड़ोगे तो 12 भी हो सकता है. लगभग 10 करोड़ का पड़ता है एक दिन का पार्लियामेंट का सेशन. कैसे? क्योंकि वी कॉल एवरीवन, आप सबको बुलाते हैं. दे कम फ्रॉम ट्रेन और फर्स्ट क्लास, नीचे कोई ट्रेवल नहीं करता. दे कम फ्रॉम एयरप्लेन प्लस देयर सिक्योरिटी सर्विसेज जो होती है, सारा मिला के लगभग एक दिन का सेशन हमें 10 करोड़ के आसपास का पड़ता है. टू मच एक्सपेंडिचर फॉर भंगार चीजें. यहाँ पे इतना हम खर्च कर सकते हैं. चलिए एनीवे, क्लियर है? हाँ, उसके बाद भी लोग घुस जाते हैं पार्लियामेंट में, बम बम फेंक रहे हैं, बताओ. 10 करोड़ के बाद भी कुछ नहीं हो रहा. चलिए एनीवे, वेरी इंपॉर्टेंट, दैट्स व्हाई आई हैव गिवन टू मच टाइम टू दिस न्यूज. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अगला आता है ईरान पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट. बाकी सारी छोटी छोटी है. नेक्स्ट इज ईरान पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट. रिसेंटली आपको पता है ईरान हैज बॉम्बार्डेड द पाकिस्तान एंड पाकिस्तान हैज इन रिटर्न बॉम्बार्डेड द ईरान. ठीक है, एंड व्हाई इज इट हैपनिंग? बिकॉज there is a region in Pakistan known as Baluchistan. ठीक है, our NSA National Security Advisor Ajit Doval in a speech in IIT, I am पता नहीं कहाँ दे रहे थे, there he gave a theory. Offensive defense. IR में आप पढ़ेंगे तब आपको मिलेगा ये. दो theory होती है IR में, offensive offense and offensive defense. दो चीजें होती हैं. ऑफेंसिव डिफेंस मतलब आपने मुझे एक थप्पड़ मारा, मैं आपको दो मारूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए थप्पड़ नहीं मारना है. दूसरा होता है गांधीयन तरीका, डिफेंसिव डिफेंस. आप मुझे थप्पड़ मारोगे, मैं अपने आपको प्रोटेक्ट करूंगा लेकिन आपको रिप्लाई नहीं मारूंगा. सिंपली स्टेटिंग डिफेंसिव डिफेंस एंड ऑफेंसिव डिफेंस. मोदी गवर्नमेंट वर्क्स ऑन ऑफेंसिव डिफेंस. व्हाट ही सेड इज इफ यू इंटरफियर इन जम्मू कश्मीर यू विल लूज बलूचिस्तान. Openly he said this in that the conference. अब इसमें दो प्रॉब्लम थी. पहला ये, we support Balochistani movement. Pakistan and Balochistan is a region. They want to be separated from Pakistan. We support that movement. And I, as I told you, everyone support everyone. It depends upon आप कहाँ खड़े हैं. Same person will be a terrorist or a patriot. जैसे Balochistan में Balochistan Liberation Organization जो है, for us it is a patriotic organization. हम उन्हें हर जगह support करते हैं. यूनाइटेड नेशन वगैरह में भी वी सपोर्ट बलूचिस्तान. वी से बलूचिस्तानी आर ऑप्रेस्ड पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड दे हैव राइट टू फ्रीडम. द सेम वे पाकिस्तान सपोर्ट जम्मू कश्मीरी सेपरेटिस्ट. तो इट ऑल डिपेंड्स वेयर यू स्टैंड. बलूचिस्तानी सेपरेटिस्ट आर टेररिस्ट फॉर पाकिस्तान, बट फॉर अस दे आर फ्रीडम फाइटर्स. जम्मू कश्मीर में दे आर फ्रीडम फाइटर्स फॉर पाकिस्तान, फॉर अस दे आर टेररिस्ट. तो इट ऑल डिपेंड्स वेयर यू स्टैंड. Same person is either a patriot or a terrorist. अब इस केस में क्या है, कमाल का केस है. There are two parties here. बलूचिस्तान के दो हिस्से हैं. One part is in Iran and one part is in Pakistan. अब there are two parties working here. The Balochistan Liberation Organization, which is fighting against Pakistan, is located in the Iranian part of Balochistan. And an organization that is fighting against Iran is located in the Pakistan part of Balochistan. So Pakistan supports them because they work against Iran. Iran support them because they work against Pakistan. That's how the game is going on. A problem kya hui? There was a top general of Iranian forces which was executed by Israeli Mossad. Israeli Mossad ne execute kar diya tha, and they use a very, and there was a top scientist of Iran. Dealing with nuclear weapons, he was also executed by Mossad, and they use artificial intelligence in that. क्या था? आजकल soldiers की जरूरत नहीं पड़ती हमें. We have artificial intelligence. There was a truck mounted with a gun. That gun was AI enabled. That gun scanned that he was traveling through a car with his wife. That gun. So he was traveling with his wife in a car. The top scientist of Iran
that gun scanned his face, shot him down, and exploded itself. To advantage. That gun was precise. It killed only the scientist, neither the driver nor the wife. No, both were not hurt. Now imagine that if you have surgical strike, they both would die. If you would have sent a small party of the armed forces to kill somebody, collateral damage always happens. In this case, there was no collateral damage and most important, deniability. My gun was not. मुझे नहीं पता किसकी थी लेकिन मेरी क्योंकि दैट गन एक्सप्लोडेड इटसेल्फ इट शॉट डाउन द टारगेट किल्ड द टारगेट एंड द ट्रक एक्सप्लोडेड सो देयर वाज नो प्रूफ लेफ्ट हु ऑर्डर्ड व्हाट ऑर्डर्ड दैट्स द एरा ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द एक्स्ट्रा वॉरफेयर आई लाइक दैट एरा एनीवे सो दैट वाज किल्ड उसके बाद अ टॉप जनरल सुलेमानी नाम था इसका कुछ यहां होगा नोट्स में ही वाज किल्ड सो दे वर हैविंग अ मॉर्निंग सेरेमनी मॉर्निंग होता है ना व्हेन यू मोर्न समबडी डाइड And there was a bomb blast. A large number of people killed. Then they were posted on the borders where this organization, naam ajeeb sa iska, jaise something hai. Yeah. Jaish al Adal. It means the army of justice. Justice against whom? Injustice. What is injustice? Depend karta hai aap kahan khade ho. Theek hai? So this person, this organization, they attacked some outpost of Iran. तो दो चीजें हुई एक तो बॉम्ब ब्लास्टिंग दैट किल्ड अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल ऑन द मॉर्निंग सेरेमनी ऑफ दैट सुलेमानी पर्सन एंड सेकंड अटैक ऑन इरानियन सोल्जर्स ऑन द आउटपोस्ट इन दोनों चीजों से इन बोथ दीज थिंग्स ईरान वाज एंग्री व्हाई बिकॉज अंडरस्टैंड यू नीड टू फॉर दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड ईरान यूएस रिलेशन देखिए पाकिस्तान तो यू कैन से कोलेट्रल है रियल वॉर ईरान यूएस की है Pakistan was used as an excuse. Let's understand how. Okay, USA has a tendency. USA has a tendency to fight enemies and to find enemies in the world. उसे रात को नींद नहीं आती जब तक वो एक आध व्यक्ति को enemy ना बोल दे. Why? Because if there is a peaceful world, then who will buy US military weapons? US has a large industrial military complex. In a peaceful world, you don't buy weapons. जैसे फॉर एग्जाम्पल दैट हैपन्स इन स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड गवर्नमेंट वॉज थिंकिंग ऑफ बाइंग सम फाइटर प्लेन्स द पीपल ऑफ स्विट्जरलैंड प्रोटेस्टेड क्यों बिकॉज अंडरस्टैंड इफ यू विल बाय फाइटर प्लेन यू विल यूज दम वरना जनता क्या बोलेगी क्यों खरीदे थे जब यूज नहीं करना था तो द पीपल ऑफ स्विट्जरलैंड वॉज इफ यू विल बाय फाइटर प्लेन्स यू विल यूज दम एंड यू विल बिकम अग्रेसिव एंड वी डोंट वॉन्ट दैट स्विट्जरलैंड हैज ऑलवेज बीन अ पीसफुल कंट्री It has always been a neutral country. It has never participated in any warfare, be it World War One or World War Two. इसलिए आप देखिए जितनी treaties sign होती हैं कहाँ होती हैं? Switzerland में. And that's the problem. Understand? If your government is spending too much on armed forces, so they have to use that armed force. When the people will say what? Why you are spending that money? That is what Pakistan did. Pakistani army. Pakistani army takes 80 rupees out of 100 rupees of Pakistani budget. And people will say, why you are taking this money? They say, we have an enemy to fight India. So India and Pakistan will never become friends. It doesn't matter what we do. Because Pakistani army's entire wealth survives on animosity with India. This is what Stephen P. Cohen has said, shooting for a century. He has said that India and Pakistan are in a paired minority conflict. Paired minority means there are some minorities in India and Pakistan who wants this warfare. Because without this warfare, their power and wealth will not be justified. Same case hai yahan pe. USA had a puppet government in Iran. The Shah of Iran, Pahlavi dynasty. The puppet government of USA, dekhi ek cheez yaad rakhiye, USA is a democracy, but it loves autocracy everywhere except USA. Usse autocracies mein maja aata. Kyun? Because an autocrat can function at will. अब डेमोक्रेसीज में क्या है यू हैव अ गुड रिलेशन आज है कल नहीं है इफ एन ऑटोक्रेट इज इन पावर आई कैन मेक श्योर दैट कंट्री रन एज पर माय विल सो यूएसए हैड अ पपेट इन ईरान नोन एज शाह ऑफ ईरान पल्लवी डायनेस्टी 1971 में द पीपल ऑफ ईरान हैड अ रिवॉल्यूशन एंड ओवरथ्रू द शाह ऑफ ईरान ईरान बिकेम अ डेमोक्रेसी पॉलिटिकली फॉरवर्ड कल्चरली बैकवर्ड व्हाई बिकॉज डेमोक्रेसी में विल ऑफ द पीपल रीन अगर पीपल ही बैकवर्ड है तो द कंट्री बिकम्स बैकवर्ड डेमोक्रेसी में यू गेट द लीडर यू डिजर्व तो ईरान में व्हाट हैपेंड इज
a political revolution, politically forward tha. From a autocracy you became a democracy, but culturally backward tha. Because from a modern state you became a religious fundamentalist state. Baat samajh mein aayi? Politically forward, culturally backwards. Anyway, but USA ko culture se matlab nahi, USA ko politics se matlab tha. Now Shah of Iran is no longer in power. If I have fought against a king, I cannot have the same policy as that of a king. The people will protest. So the new democratically elected government of Iran started opposing USA. Shah of Iran favored USA. The new government opposed USA and joined USSR. And that's why America called Iran as the axis of evil. Iran, USSR, North Korea, the axis of evil. और तब से ड्रामा चलता ही जा रहा है. अब रीसेंट क्राइसिस इसी फाउंडेशन पे हुआ. व्हाट इज द क्राइसिस? द फाउंडेशन इज देयर टू फैक्शंस हियर, सुन्नी एंड शिया. अब ये सुन्नी शिया का ये ड्रामा आप सबको समझ में आया. अब इसी टाइम पे एक और कमाल की चीज हुई थी. ये आई थिंक ईरानी रिवॉल्यूशन 1979 में हुआ था शायद. नहीं ना, हाँ 79 में एक और कमाल की चीज हुई थी. क्या वो यूएसएसआर इन्वेडेड. Another very important thing happened is Saudi Arabia. Saudi Arabia is a Sunni monarchy. Islam mein do sect hai, Shia and Sunni. Saudi Arabia is a Sunni monarchy. Aapko pata hoga Saudi Arabia is named after a family, Al Saud. Unke naam pe hi desh hai. Ek personal property. So the Saudi Arabia is the personal property of the Al Saud family. They got fearful because America before this had coined a term known as Islamic exceptionalism या फिर Arabic exceptionalism. इस टर्म का मतलब है that democracy can take roots anywhere in the world except Middle East. Why? Because according to America, Islam is incompatible with democracy. लेकिन जब ईरान रिवॉल्यूशन हुआ, then American that Arabian exceptionalism और Islamic exceptionalism got belied. वो थियरी डिफंक्ट हो गई. देखिए दैट इज व्हाट आई टोल्ड यू, यू प्रमोट रियलिटीज. आप जिसे रियलिटी बोलते हैं, दे आर नथिंग मोर देन आइडियाज, थियरीज कॉइंड बाय स्कॉलर्स एंड पीपल. यू स्टार्ट बिलीविंग देम एज कॉमन सेंस. द मेजॉरिटी ऑफ द वर्ल्ड बिलीव्स इवन टुडे दैट इस्लाम इज इनकंपैटिबल विद डेमोक्रेसी एंड सो डज क्रिश्चियनिटी. क्रिश्चियनिटी इस्लाम सेम ही तो है. दे आर अब्राहमिक रिलीजियंस बट क्रिश्चियनिटी कैन हैव अ डेमोक्रेसी, इस्लाम कैन नॉट हैव अ डेमोक्रेसी. इट वॉज अ थियरी प्रोपोगेटेड बाय अमेरिका that got belied in Iran. Ab second problem, Saudi Arabia got scared ki bhai they can have a democracy, so then I can have a democracy. The family of Al Saud got very scared of Iranian revolution and they started promoting. To fir aap jab bhi scared ho to kya karte ho? Itihas ko khodte ho. Main aapko bataya na, any person who does not want to give you a future will give you history. So what they did is they opened the book of religion and they found something, Shia Sunni. इसलिए आप नोटिस करिए, शिया सुन्नी वायलेंस वाज नॉट प्रोमिनेंट बिफोर 1979. शिया सुन्नी वायलेंस बिकेम प्रोमिनेंट आफ्टर 1979. सऊदी अरेबिया स्टार्टेड टू एम्फसाइज दैट ईरान इज अ शिया मेजॉरिटी कंट्री, वी आर सुन्नी एंड वी हैव अ हिस्टोरिकल फाइट लेफ्ट ओवर. समझ में? एंड पाकिस्तान जॉइंड सऊदी अरेबिया बिकॉज पाकिस्तान इज अ सुन्नी मेजॉरिटी स्टेट. दिस इज द फाउंडेशन. Iran and Pakistan do not have good relation generally. Why? Because Pakistan joined Saudi Arabia versus Iran. Why? Because Saudi Arabia promised Pakistan assistance in Jammu Kashmir. आपको क्या लगता है पाकिस्तान पे weapons technology कहाँ से आई? मुजाहिदीन कहाँ से आए? मुजाहिदीन means fighter of Islam or Allah. They were raised by Pakistan at two components. अगर मुझे आपका इस्तेमाल करना है तो मैं आपको दो चीजें दूंगा, वेपन एंड आइडिया. यू विल नॉट सैक्रिफाइस यू फॉर मी अंटिल अनलेस आई कन्विंस यू दैट यू आर डूइंग अ ग्रेटर डीड. जैसे नेशनलिज्म, द सोल्जर्स हु आर डाइंग ऑन द बॉर्डर, दे आर फाइटिंग फॉर एन इमेजिनरी लाइन क्रिएटेड रिसेंटली. थी कहां लाइन? मैंने आपको बताया टीटीओ वेस्टफेलिया न्यू मॉडर्न स्टेट बॉर्न. सो दे आर फाइटिंग फॉर एन इमेजिनरी लाइन रिसेंटली क्रिएटेड and they are willing to die for it. Lekin agar aapse main bolu commit suicide for me, you are like nahi sir, itna bhi acche nahi ho aap.
तो व्हाट इज द डिफरेंस हियर आई कैन नॉट गिव यू एन आइडिया हियर इफ आई हैव समथिंग लाइक नेशनलिज्म देन यू विल बी विलिंग टू डाई फॉर मी बात समझ में आई तो सेम थिंग हैपेंड देयर सऊदी अरेबिया प्रोवाइडेड आइडियोलॉजी नोन एज वहाबी सुन्नी इस्लाम वहाबिज्म इज अ रेडिकल वैरायटी इन इस्लाम विच वांट टू रीस्टोर द वर्ल्ड टू द मोहम्मद्स टाइम वहाबी सलाफी बोलते हैं इसे वहाबी सलाफी आइडियोलॉजी एंड हु इज द बिगेस्ट प्रोपोनेंट ऑफ दिस सऊदी अरेबिया तो सऊदी अरेबिया प्रोवाइडेड आइडियोलॉजी एंड अमेरिका प्रोवाइडेड वेपन एंड मनी एंड पाकिस्तान प्रोवाइडेड लैंड फॉर रेडिकलाइजेशन ये तीनों लोग साथ में आए और बन गए मुजाहिदीन मुजाहिदीन को क्या बोल के कन्विंस किया गया दैट यू आर नॉट फाइटिंग अगेंस्ट यूएसएसआर इन अफगानिस्तान यू आर फाइटिंग अगेंस्ट काफिर बिकॉज यूएसएसआर इज अ कम्युनिस्ट कंट्री एंड कम्युनिज्म डज नॉट बिलीव इन रिलीजन कम्युनिज्म सेज रिलीजन इज द ओपियम ऑफ मासेस इट्स लाइक अ ड्रग यू गिव देम दे फॉरगेट सेंसेस So all communist states are atheist, non-believers. They do not believe in God. So Pakistan take ideology from Saudi Arabia, money from Saudi Arabia, weapons and money from America, and they created Mujahideens. And Mujahideens ko they told, you're not fighting against USSR, you're not fighting against for me, for America, for Saudi, you're fighting for Allah. You're fighting as a Mujahideen. Again, so These are the very people, आप गूगल कर लेना अमेरिकन प्रेसिडेंट वॉज सिटिंग विद दीज पीपल इन हिज ओवल ऑफिस एंड कॉलिंग देम फ्रीडम फाइटर ऑफ अफगानिस्तान और जब इन्हीं लोगों ने 2001 में अटैक किया अमेरिका पे दे बिकेम टेररिस्ट दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू टेररिस्ट इज अ वेरी सब्जेक्टिव टर्म इट ऑल डिपेंड्स कि वो आपके काम का है या नहीं सबको समझ में आया सो जो ये आपका है ना अलहदा जो भी है ये इट इज इंस्पायर्ड बाय सुन्नी वहाबिज्म सबको समझ बैठे सुन्नी वहाबिज्म आइडियोलॉजी इट इंस्पायर्ड बाय सुन्नी मुस्लिम एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप तो जैश अल अदल इट इज इंस्पायर्ड बाय सुन्नी वहाबिज्म दैट इंस्पायर्ड द मुजाहिदीन्स अगेंस्ट यूएसएसआर एंड दे आर फाइटिंग अगेंस्ट ईरान बिकॉज ईरान इज अ शिया मेजॉरिटी स्टेट एंड एज आई टोल्ड यू पाकिस्तान हैज अ वेरी प्रोमिनेंट रोल टू प्ले इन क्रिएशन ऑफ मुजाहिदीन्स अलॉन्ग विद सऊदी अरेबिया एंड यूएसए And because of this, Iran did not have very cordial relations with Pakistan, particularly when Taliban came into power in Afghanistan. यहाँ तक तो कुछ समझ में आया होगा. Then Taliban came into power in Afghanistan, and Taliban is a Sunni extremist group. They started killing Shias, and everyone knows Taliban was created by Pakistani ISI. Actually, Mujahideen था एक बड़ा group था. Mujahideens were created against USSR. It was a bigger group. And they got dismantled. Because एक बार वो war जीत गए तो बहुत सारे कुछ छोटे छोटे group थे. Among those group, one was Taliban. Taliban comes from the word Talib. Talib means students. So Pakistan promoted Taliban vis-a-vis other factions of Mujahideen. Over time, Taliban eradicated them and became the supreme power in Afghanistan. And of course, it killed whom? Shias. ईरान शिया मेजोरिटी सो इस समय मिडिल ईस्ट में क्या ड्रामा चल रहा है ईरान सपोर्ट शिया एक्सट्रीमिस्ट लाइक गाजा गाजा में जो आपके क्या नाम है इसका हमास इज अ शिया एक्सट्रीमिस्ट सपोर्टेड बाय ईरान हिज़्बुल्लाह इन आपका सीरिया के नीचे कौन था लेबनन में हिज़्बुल्लाह सपोर्टेड बाय ईरान सिमिलरली ISIS ISIL दीज ऑर्गेनाइजेशन सपोर्टेड बाय सऊदी अरेबिया इस समय मिडिल ईस्ट में ये ड्रामा चल रहा है दे आर टू रेडिकल फैक्शंस शिया एंड सुन्नी एंड दिस ऑल स्टार्टेड विद 1979 ईरानियन रिवॉल्यूशन ये सारे की फाउंडेशन यहाँ पे है ना ही ये रिवॉल्यूशन होता ना ही सऊदी अरेबिया को डर लगता फॉर इट्स मोनार्की ना ही सऊदी अरेबिया प्रमोट करता वहाबिज्म को और उसके बाद यूएसएसआर जब ना ही अफगानिस्तान में जाता ना ही यूएसए सऊदी अरेबिया फंड करते पाकिस्तान को विद वेपन आइडिया एंड टेक्नोलॉजी To create Mujahideens. So, jitna aap drama dekh rahe hain Middle East mein, this all started because they are fearful of a democracy. They are fearful, religion has been used. They are fearful not for anything but to lose power. Sara drama ho raha hai, common people are getting killed, terrorism is being spread only because some countries, the leader of those countries, do not want to lose power. Aur kuch nahi hai.
इट्स ऑल अ पावर गेम. क्लियर टू एवरीवन? अब इसी कॉन्टेक्स्ट में जल्दी से मैं बता देता हूँ, दो फैक्शन बन गए, एक इधर है शिया वाला, एक इधर सुन्नी वाला. अब सुन्नी वाले शिया से लड़ रहे हैं, शिया वाले सुन्नी से लड़ रहे हैं, एंड कोई किसी को सपोर्ट कर रहा है, कोई किसी को सपोर्ट कर रहा है, और यूएसए किसी को भी सपोर्ट नहीं कर रहा, सबको सपोर्ट कर रहा है. ठीक है, इंडिया किसी को भी सपोर्ट करना नहीं चाहता क्योंकि हम फंस जाएंगे. इंडिया हैज द लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ शिया एज वेल एज सुन्नी. इंडिया इज द सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ मुस्लिम आफ्टर इंडोनेशिया, एंड इंडिया हैज द लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ शिया इवन बिफोर ईरान. तो हमारे पास शिया भी है, सुन्नी भी है, एक को सपोर्ट करो दूसरा बुरा मान जाएगा, तो वी आर लाइक हम दोनों से दूर रहेंगे. ठीक है, क्लियर है? So this is all is happening, that's why these attacks are happening. They have no relevance, it is just a tactics, because those people attacked within Iran, Iran wanted to teach a lesson, not to US but to Saudi Arabia, sorry, not to Pakistan but to Saudi Arabia and USA, that Pakistan is not a match. If you think that you can use the soil of Pakistan against me, you are very wrong. So actually, this attack on Pakistan was a signaling to two people. Pehla jo Pakistan, ki do not become a puppet. Dusra, it was a signaling to USA. If you think that you can use Pakistan territory to infiltrate into Iran the way you use Pakistan to infiltrate into Afghanistan, you are very, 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 very wrong. Clear? This is what you call deterrence. This is what you call deterrence. Baki aap padh lena, aap jaldi se aate deterrence ke upar. Baki sab kuch dekh lena. ये इसमें प्रोफेसर क्या नाम है इसका, जो भी नाम है, he has written an article in the US Institute of Peace in which he has highlighted why this is happening. मैंने आपको बता ही दिया, ईरान इज अ शिया थियोक्रेटिक स्टेट ideologically discordant with Sunni majority Pakistan. Pakistan Sunni leadership has been discordant with Iran theocratic Shia. वो शिया सुन्नी ड्रामा चल रहा है. And also Iran is very angry with Pakistan because of US, UAE and Saudi Arabia, because they together promote Sunni Wahhabism. ठीक है? And also Iran, Pakistan is angry with Iran because Iran is approaching to India. Why Iran was approaching to India? Because of course, enemy's enemy is my friend. IR में एक चीज हमेशा याद रखे, nobody is your friend, nobody is your enemy. Everyone is just having same interest. आज अमेरिका हमारे सपोर्ट में इसलिए नहीं खड़ा है because America loves us, no? Because America needs us against China. जिस दिन China चला गया, America will turn toward India. Let's suppose USSR जा चुका है. Let's suppose tomorrow there is a war in which China loses, and then of course after China the next superpower claimant will be India. India start rising, then USA will declare India as a threat to the world, and then USA will start countering India and will use Pakistan then. That's how you kill enemy. They say you have killed Russia using Pakistan, USSR using Pakistan. Then now you are killing Russia using Ukraine. You are using India to kill China. Then after China, if India dares to challenge America as the next superpower, then they will start countering India also. So nobody loves us and nobody hates us also. ये भी बात अच्छी है. Nobody loves us, nobody hates us. And हम भी समझदार हैं. हम भी no, we do not love anybody, we do not hate anybody. We went into quad arrangement with USA against China. But in Ukraine, when USA called us, we are like, no, hamara se koi lena dena nahi. So that you need to remember India's policy. India has always been smart in this case. We have never became a tool of anyone's foreign policy. But nowadays, blame kiya ja raha hai ki Indian government is moving too much toward USA. Russian foreign minister openly said this, that India is now a tool of American foreign policy. ठीक है, वो बुरा मान गया होगा, होता है, होता ना, hard burn. अभी breakup हुआ है, तो you say things. ठीक है, you don't mean that, you just say that. तो हम भी कोई परवाह नहीं करते, because we have found a new partner. बोलते रहो, ठीक है, clear है? चलिए anyway, clear this much. अब last point जो हमें इसमें discuss करना है, वो है इंडिया की डायमेंशन पे क्या फर्क पड़ेगा. ऑफ कोर्स इंडिया का छाप और पोर्ट पे फर्क पड़ेगा. सॉरी, एनीवे हमारा बहुत नुकसान हो चुका है छाबार में. वी मेड छाबार टू बाईपास पाकिस्तान टू एक्सेस सेंट्रल एशिया. छाबार का सिर्फ एक ही रीजन है, बिकॉज छाबार इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, छाबार स्ट्रेटेजिकली साउंड है. वी मेड छाबार बिकॉज वी वॉन्ट टू एक्सेस Central Asia. Why we want to access Central Asia? Because 85% of India's energy needs are met by Middle East.
एंड मिडिल ईस्ट में आपको मैंने अभी समझाया शिया सुन्नी ड्रामा एंड ईरान अरब ड्रामा बहुत लंबा चल रहा है, सॉरी इसराइल अरब ड्रामा. सो वी वॉन्ट टू बाईपास मिडिल ईस्ट, बट प्रॉब्लम ये है टू रीच टू सेंट्रल एशिया यू हैव ओनली टू पाथ, वन यू गो बाय चाइना, अदर यू गो बाय पाकिस्तान. चाइना मर जाएगा हमें रास्ता नहीं देगा, और पाकिस्तान से हम बात ही नहीं कर रहे हैं. तो इन बोथ केसेस वी कैन नॉट गो टू सेंट्रल एशिया. सो वी फाउंड अ राउट, वी विल गो फ्रॉम मुंबई टू छाबाग एंड छाबाग से वी विल गो टू सेंट्रल एशिया. पर हमारी फूटी किस्मत अफगानिस्तान केम अंडर तालिबान. सो जो हमारा रास्ता था दैट गोज फ्रॉम ईरान एंड अफगानिस्तान देन सेंट्रल एशिया, अब वो भी कट हो गया है. ठीक है, बिकॉज तालिबान इज इन पावर एंड तालिबान इज एक्सक्लूसिवली कंट्रोल्ड बाय पाकिस्तानी ISI. हालांकि अभी उनके बीच में थोड़ी लड़ाई वड़ाई हो गई है, दे हैव अ डिस्प्यूट ओवर फ्यू थिंग्स लाइक दुरोंद लाइन. It's a line dividing the border of Afghanistan and Pakistan. Taliban does not recognize that line. Taliban is like Islam mein territorial nations hote hi nahi hai. This entire world basically is for Islam to capture. So they say Pakistan is for us to capture. ठीक है. So इसीलिए ये problem हो गया है. Taliban is supporting TTP. Tariq-e-Taliban Pakistan. TTP is a breakaway faction of Taliban fighting against Pakistani government. जब सुनते हैं ना bomb blast हो रहे पाकिस्तान में, TTP कराता है. और TTP तालिबान सपोर्ट करता है, तालिबान को ISI सपोर्ट करती है. ठीक है, तो ठीक है. अरे अपने में हमारा भी ऐसे देखा, हमारा भी ऐसे चलता रहता है. हम बलूचियों को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, बलूचिया वहां पे बात कर. अब ईरान में प्रॉब्लम आ जाते हैं, ईरानी बलूचियों को सपोर्ट नहीं करते, हम बाकी बलूचियों को सपोर्ट करते हैं. ठीक है, तो ठीक है, ये चलता रहता है IR, इसीलिए अमेजिंग टॉपिक रहता है. एनीवे क्लियर है, तो इसमें प्रॉब्लम कहाँ आएगी, छाबार पे प्रॉब्लम आएगी. Because the more relation will deteriorate, the more the chances we will use Chabar will become bad. कमाल की बात देखे, तालिबान कह रहा रशिया से कि आप शांति बहाल करें यूक्रेन से. कमाल की बात है, ठीक है, ऐसा भी होता है. चलिए कोई नहीं, अब लास्ट चीज हम देख लेते हैं. Let's understand, does cross border strikes works against terrorism? Last dimension is news की. क्या क्रॉस बॉर्डर स्ट्राइक काम करते हैं टेररिज्म के खिलाफ? द बिग आंसर इज नो. व्हाई दे डू नॉट वर्क, बिकॉज यू नीड टू अंडरस्टैंड समथिंग कॉल्ड डिटरेंस. इसमें मैंने इंडिया का एग्जांपल रखा है. इंडिया कैरियड आउट टू स्ट्राइक्स. देखिए प्रॉब्लम क्या होता था, इंडिया डेवलप न्यूक्लियर वेपन, पाकिस्तान डेवलप न्यूक्लियर वेपन. इंडिया हैज अ नो फर्स्ट यूज पॉलिसी. इंडिया कहता है आई विल नॉट यूज माई न्यूक्लियर वेपन एट फर्स्ट इंस्टेंस. पाकिस्तान हैज अ फर्स्ट यूज पॉलिसी. ऐसा क्यों? Because Pakistan says my army is weaker in front of India's conventional army. मेरी weak है. तो I will use nuclear weapon to match with India's armed power. अब India का no first use है. तो this is called Pakistan's nuclear blackmail. Pakistan हमेशा कहता था if you dare to cross international border, I will throw nuclear weapon. मैं तो मरूंगा, तुम्हें लेके डूबूंगा. और Indian politician gets scared of it. This is what first line C. Raja Mohan ने लिखी है. Sorry, Rajesh Raja Gopalan. ये देखिए, न्यू दिल्ली इज ऑलवेज स्केयर्ड ऑफ एस्केलेशन. क्यों? क्योंकि हम देखिए सीधी सी बात है, जैसे फॉर एग्जांपल यू आर अ रिच पर्सन ड्राइविंग अ गुड कार, तो आप भिखारी से लड़ेंगे थोड़ी ना, उसका कुछ नहीं जाएगा, आप बर्बाद हो जाओगे. द थिंग इज व्हाई वी फियर एस्केलेशन, बिकॉज वी हैव अ लॉट ऑफ लूज, द लॉट ऑफ टू लूज इफ देयर इज अ वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. पाकिस्तान क्या वैसे ही खत्म है, इट्स मोर ऑर लेस अ बैगर, हमारा नुकसान हो जाएगा. Whatever we have achieved in Amrit Kal will reverse back to Nehru Kal. According to BJP. So problem here that we are better than Pakistan. Why would we have a fight with Pakistan? It will deteriorate us. Pakistan ka kya hai? Uska bura hal waisi chal raha hai. Baat samajh mein, isliye we fear escalation because we have something to lose. And people who have something to lose often do not escalate or do not get into disputes. Is aapke case mein? You want to protest against government, but you cannot. पता है केस हो गया तो IS निकल जाएगा आज से. तो you have something to lose. That's why you cannot go do a protest. But अगर आप imagine करते हैं, you none of you can become IS. सरकार बोलती है तुम्हें मैं पास ही नहीं करने वाली. तो अभी आप धरने में बैठे होते सारे लोग. जब कुछ बचा ही नहीं save करने को, तो चलो आर या पार की लड़ाई खेलते हैं. That is what we mean by difference. Difference is the ability of a country to deter another country from taking aggressive actions. But deterrence require one thing, willingness. To what? To escalate. If I want to deter you, so I have to communicate to you that I have no limitation of escalation.
जैसे मान लेते हैं यू आर पार्किंग इन माय स्पॉट, आई हैव अ कार एंड यू आई पार्क देयर, सम टाइम आई वेंट आउट, यू पार्क देयर. अगर मैं चाहता हूं यू नेवर पार्क देयर, तो आई हैव टू कन्विंस यू कि आई हैव नो लिमिटेशन टू टेक एक्शन. अगर सामने वाले को पता लग गया दैट आई हैव लिमिटेशंस, दैट पर्सन विल नेवर बी डिटर्ड. दैट इज व्हाट हैपेंड विद पाकिस्तान. पाकिस्तान ऑलवेज न्यू दैट इंडिया फियर्स एस्केलेशन, पर्टिकुलरली न्यूक्लियर एस्केलेशन. तो पाकिस्तान ऑलवेज ब्लैकमेल्ड इंडिया, यू डेयर टू क्रॉस द बॉर्डर, आई विल यूज न्यूक्लियर वेपन. एंड वी वर कंसर्न्ड. दिस इज चेंज विद मोदी गवर्नमेंट. मोदी गवर्नमेंट्स ऑफेंसिव डिफेंस, बताया मैंने आपको, एनएसए ने बोला था. विद ऑफेंसिव डिफेंस वी वर लाइक इफ यू डेयर टू क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, वी विल रिप्लाई. तो फर्स्ट वी रिप्लाई विद सर्जिकल स्ट्राइक. फॉर द फर्स्ट टाइम वी कॉल्ड आउट पाकिस्तान न्यूक्लियर ब्लैकमेल. फर्क समझिए, पहले भी हमने बॉर्डर क्रॉस किया, मोदी गवर्नमेंट ने कोई बड़ा काम नहीं किया था. पहले भी हमने बॉर्डर क्रॉस किया, म्यांमार में भी किया है, पाकिस्तान में भी किया है, बट इंडियन गवर्नमेंट नेवर पब्लिसाइज्ड इट. सेम ईरान का केस है. ईरान एंड पाकिस्तान बोथ हैव क्रॉस्ड बॉर्डर मल्टीपल टाइम्स, बट नेवर दे पब्लिसाइज्ड. दिस इज द फर्स्ट टाइम ईरान हैज पब्लिकली प्रोक्लेम्ड. ये फर्क आया है पहली बार. सेम हमारे केस में हुआ. आई थिंक वो शायद मोदी से इंस्पायर हो गए इस बात में, बिकॉज वी हैव क्रॉस्ड बॉर्डर पहले भी. फॉर द फर्स्ट टाइम वी पॉपुलरली एंड पब्लिकली सेड वी क्रॉस्ड बॉर्डर. अब इमेजिन कीजिए, यू आर अ कंट्री, समबडी क्लेम्स टू एंटर इन योर कंट्री, यू मस्ट रेसिप्रोकेट. तो पाकिस्तान रेसिप्रोकेट नहीं करता अगर ईरान पॉपुलरली नहीं बोलता कि आई क्रॉस द बॉर्डर. पाकिस्तान क्रॉस द बॉर्डर तो पाकिस्तानी आर्मी हैड टू रिटेलिएट, अदरवाइज इट विल लूज द कॉन्फिडेंस ऑफ पाकिस्तानी पीपल टू सेव द कंट्री. जबकि दोनों को पता है रिटेलिएशन बेकार है, पर फिर भी पाकिस्तानी आर्मी ने रिटेलिएट किया. अब देखते हैं ईरान रिटेलिएट दोबारा करेगा या नहीं करेगा. अगर ईरान नहीं करेगा तो ईरान का पर्पस डिफीट हो गया. पर्पस क्या था? टू डिटर, टू सेंड अ मैसेज, इफ यू डेयर टू कम आई विल रिप्लाई. बट पाकिस्तान ने कर दिया. अब अगर ईरान रिप्लाई नहीं देता है तो डिटरेंस अचीव नहीं हो पाएगा. तो जो पहला स्ट्राइक आपने करा वो फेल हो गया. सेम इंडिया के केस में हुआ. इंडिया डिड सर्जिकल स्ट्राइक्स. देन सेकेंड इंसिडेंट हैपन इन आपका क्या नाम है, बालाकोट. वी अगेन रिप्लाइड. तो दोनों केस में एक चीज हमने एस्टैब्लिश कर दी दैट वी विल रिप्लाई. बट देन सिराज अमोहन फाइंड आउट इंडिया कमिटेड अ मिस्टेक. व्हाट वाज द मिस्टेक? इंडिया पब्लिश द स्टेटमेंट एंड इन दैट इट रोट दैट वी अटैक्ड ऑन नॉन मिलिट्री प्रीएम्प्टिव टारगेट्स. अकॉर्डिंग टू राजेश राजगोपालन, इट शोज दैट इंडियन गवर्नमेंट स्टिल फियर्स एस्केलेशन. हमें क्या लिखना चाहिए था? दैट टारगेट सपोर्टिंग, वी हैव टारगेटेड टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, मिलिट्री और अदरवाइज. इससे क्या एस्टैब्लिश हो जाता कि इफ द पाकिस्तानी मिलिट्री विल सपोर्ट टेररिस्ट, वी विल इफ रिक्वायर्ड वी विल रिप्लाई टू मिलिट्री ऑल्सो, चाहे वॉर हो जाए. पर हमने क्या वर्ड इस्तेमाल किया? नॉन मिलिट्री. और रिमेंबर, हमने इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस नहीं किया था, वी जस्ट क्रॉस पीओके. We went into POK and POK से we launched a missile to inside Pakistan. So we technically we never crossed the border because POK हम मानते हैं हमारा ही part है. So we never crossed border, but हाँ, our missile did. But nonetheless, by writing this word non-military preemptive strike, according to Rajesh Rajagopalan, India defeated its own action. It convinced Pakistan that India still fears escalation. And according to Rajesh Rajagopalan, as long as Pakistan believes that India fears escalation, it will never stop cross-border terrorism. सबको समझ में आया? Same अब ईरान फंस गया है. One retaliation ईरान ने कर दिया है, एक पाकिस्तान ने कर दिया है. अब now if Iran does not reply by escalation, और escalation आपको पता है danger होता है. Escalation matrix can lead to ultimately a full-fledged war. अगर ईरान reply नहीं करता तो its first strike will be defeated. क्योंकि जो स्टेटमेंट वो बनाना चाह रहा था वो बनेगी नहीं. अब प्रॉब्लम ये है, अगर ईरान रिटेलिएट करता है तो पाकिस्तान को भी रिटेलिएट करना पड़ेगा, करना ही पड़ेगा. बिकॉज इफ यू डू नॉट रिटेलिएट देन द पीपल ऑफ योर कंट्री विल आस्क, कर क्या रहे हो तुम? यू टेक 80 रुपीज आउट ऑफ 100 रुपीज इन द नेम ऑफ सिक्योरिंग पाकिस्तान एंड यू आर डूइंग नथिंग. दैट इज नोन एज थुसीडाइडन ट्रैप. थुसीडाइडन गेव दिस कंसेप्ट, थुसीडाइडन ट्रैप. Action, counter-action. Action, counter-action ultimately leading to a war.
देखते हैं क्या होता है आगे, अगर वॉर वॉर हो तो बताना, चलेंगे वहां पे, ठीक है, मजे वजे करके आएंगे, थोड़ा आतिशबाजी। एनीवे, क्लियर है सबको? So there are three things we have understood here. Pehla, the foundation of Shia Sunni drama that started with the democracy uprising in Iran. Second, why Pakistan Iran are fighting? Because it's a part of larger warfare that is being taken place particularly between Iran and USA. Particularly between Shia Sunni. ठीक है? It's a part of that. Second thing we understood, it is a part of deterrence strategy. But will it work or will it not? From Indian example, we can see it will not work if we do not escalate. Escalation is compulsory to convince the adversary that I will retaliate. And then only you can deter the front party. If you do not retaliate, you cannot deter the front party, as we have seen in India's case. A good effort of Balakot and surgical strikes were defeated when Indian government wrote this line. Non-military preemptive target and did not and said we do not want to escalate. ठीक है, समझदारी भी है, because आपको मैंने बताया India has a lot to lose in a war. पाकिस्तान का कुछ होना हो हमारा बहुत नुकसान हो जाएगा. War is, remember, war favors no one. Every war is a war of attrition. Even the winner party is a loser. जीतने वाला भी हार जाता है. Why? Because large number of people will be killed. Your own soldiers, your own people, your economy will go backward for years. Sometimes centuries if it happens. जो हारा वो तो खत्म है, पर जो जीता वो भी पीछे चला गया. जैसे रशिया यूक्रेन वॉर में, रशिया whether wins or lose, रशिया is a defeating party already. अगर जीत भी गया तो भी it has lost a large number of soldiers. It will have a domestic rebellious and a plus it has gone 30 to 40 to 60 years back in development. अगर हार गया तो फिर तो कहानी खत्म है. क्लियर है सबको? तो डिफरेंस वर्क्स ओनली व्हेन यू डू नॉट फियर. ये लाइन याद रखिएगा, ओनली व्हेन यू डू नॉट फियर एस्केलेशन. एस्केलेशन इज नेसेसरी फॉर डिटरेंस. इन इंडिया केस में अकॉर्डिंग टू राजेश राजगोपालन, इंडियन गवर्नमेंट फियर्स एस्केलेशन, व्हिच यू कैन से सेंसिबल आल्सो बिकॉज़ वी हैव अ लॉट टू लूज अनलाइक पाकिस्तान. चलिए, तो ये इसने लास्ट लिखा, इफ इंडिया कंटिन्यूज टू फियर एस्केलेशन, there is a little chance of deterring Pakistan from supporting cross-border terrorism. So same Iran ke case mein hoga. Iran agar escalate nahi karta hai, toh Pakistan-based Baluchi separatists will keep on working the same way they have been working. Kya? Dekhiye, depend karta hai. Waise dekha jaye toh both have a lot to lose. Because Pakistan ke halat kuch bhi, Iran theek hi chal raha hai. ठीक है, बेमतलब में यू आर इनवाइटिंग अ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी. वॉर बहुत डेंजरस होता है. वॉर में यू नेवर नो वेयर द थिंग्स विल शिफ्ट. और लोग ज्यादा गुस्सा कर गए तो फिर यू कैन शिफ्ट. ठीक है, वॉर में जैसे आपको पता ही होगा हाउ द रशियन रिवॉल्यूशन केम. फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इफ द जार ऑफ रशिया डिड नॉट पार्टिसिपेट, लोग रशिया के बहुत एंग्री थे इस बात से. दे वर लाइक इट्स अ वॉर फॉर कॉलोनीज, यू शुड नॉट पार्टिसिपेट. बट येट द ज़ार ऑफ रशिया सेंड द आर्म्ड फोर्सेस. उम्मीद उसे क्या थी? नेशनलिज्म विल सेव मी. बिकॉज़ वॉर के टाइम पे क्या होता है, वॉर के टाइम पे ऑफन नेशनलिज्म कम्स इनटू प्ले एंड यू एक्साइट योर पॉपुलेशन इन द नेम ऑफ नेशनलिज्म एंड टेल देम फॉरगेट योर ओन कॉजेस. तुम्हें पानी की पड़ी है, हमें चाइना से लड़ना है. देन यू आर लाइक हाँ ये बात सही है. तो इसको लगा था, इफ आई गेट इनटू वर्ल्ड वॉर 1 द रशियन पीपल विल फॉरगेट देयर ओन ग्रीवेंसेस अगेंस्ट मी एंड दे फॉर ब्रीफ पीरियड सपोर्ट द नेशनल कॉज. यही वो गलती कर गया, बिकॉज़ दे फाउंड लेनिन एंड लेनिन वाज लाइक यू शुड नॉट हैव, क्योंकि लार्ज नंबर ऑफ रशियन सोल्जर डाइड इन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. व्हेन दे केम बैक टू रशिया पीपल गॉट एंग्री. पहला ये वॉर हमारी थी नहीं, दूसरा आपने जबरदस्ती हमें भेजा, और तीसरा हमारे लोग मर रहे हैं. तो ज़ार ऑफ रशिया लॉस्ट एवरी डिफेंस. फिर तो रिवॉल्यूशन आना ही था. वॉर में ये भी बड़ी प्रॉब्लम होती है. वॉर में इसलिए एवरी वॉर, फिजिकल वॉर इज अकंपेन्ड बाय इंफॉर्मेशन वॉर. आप जनता को झूठ बोलते रहते हैं. जैसे 1971 वॉर में जब तक इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर साइन नहीं हुआ, पाकिस्तान का रेडियो पाकिस्तानियों को बता रहा था वॉर जीत रहे हैं. एकदम से जज्बात बदल दिए, हालात बदल दिए. ठीक है, वो हर देश करता है, क्योंकि आपको पॉपुलर सपोर्ट चाहिए. So your media, your social media, whatever you have, they keep on lying to your people. War कुछ और हो रहा होगा, लेकिन आपके लोगों को झूठ बोला जाएगा. Because सच्चाई नहीं बताई जा सकती. अगर सच्चाई पता लग गई, वो protest पे बैठ गए, तो आप वैसे ही हार जाओगे. तो this is the part, देखते क्या होता है.
एनीवे ईरान के एक और रीजन है जो जैसे आपने बताया नेशनलिज्म में, वुमन ऑफ ईरान, द वुमन ऑफ ईरान आर प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट हिजाब. अब ईरान वांट टू डाइवर्ट अटेंशन, ईरान ये एक और रीजन से कर रहा है. शिया सुन्नी डिवाइड तो है ही. Iran is doing this. If Iran gets into embroiled into war affairs, then it can legitimately suppress woman movement. क्या होगा? उनसे बोला जाएगा यार तुम्हें अभी हिजाब के लिए लड़ना है, बाद में लड़ लेना, अभी देश के लिए लड़ते हैं. Then the, जो दो तीन औरतें होंगी who are leading this movement, Iran will silently eliminate them. अरे क्या हुआ, बीमार थे? ओह सॉरी. ठीक है, बहुत एजेंट्स है, केमिकल एजेंट्स है, कुछ भी खिला दो पिला दो, कौन ध्यान रखता है? तो what will happen? The woman movement will suppress because you have to fight a nationalist war. Woman movement will suppress, then you will eliminate the opposition parties which you feel threatened, and over time the woman movement will die in Iran. क्योंकि इस समय बहुत ड्रामा हो रहा है ईरान में. आपने देखा होगा ना वो लड़कियां थप्पड़ मार के जाती है मौलानाओं को. ठीक है, literally they are walking on the street. वो आती है उसकी टोपी ऐसे उछाल के भाग गई. ठीक है, so anyway जो भी है क्लियर. अब लास्ट एक नेक्स्ट न्यूज देख लेते हैं, रेड सी क्राइसिस एंड इट्स इंपैक्ट. सुनिए, छोटी सी न्यूज है. रेड सी में फिर वही ड्रामा है, शिया सुन्नी वाला ड्रामा है, लेकिन थोड़ा अलग है. बिकॉज ईरान बैक्स ह्यूतीज, ह्यूतीज इन यमन आर शिया एक्सट्रीमिस्ट फाइटिंग अगेंस्ट अ सुन्नी गवर्नमेंट. अब तो उनका कंट्रोल आ गया है. अब यमन में क्या है, सेम पार्टी. यमन गवर्नमेंट इज अ सुन्नी गवर्नमेंट सपोर्टेड बाय सऊदी अरेबिया. ह्यूतीज रिबेल्स आर फाइटिंग अगेंस्ट अ सुन्नी गवर्नमेंट सपोर्टेड बाय ईरान. तो पूरा मिडल ईस्ट शिया सुन्नी का ड्रामा बना हुआ है, और दो पार्टी लड़ रही है, ईरान वर्सेस सऊदी. मेन पार्टी वही है, उसके अलावा यूएस से बाकी कंट्री बस मजे लेने आती है. ठीक है, व्हाट हैज हैपेंड इज ईरान, ह्यूतीज आर एंग्री. एंग्री ओवर व्हाट? ह्यूतीज आर शिया, ईरान इज शिया, हिज़्बुल्लाह इन लेबनान इज शिया, एंड हमास इन गाजा इज शिया. इजराइल हैज अटैक्ड गाजा. ह्यूतीज आर एंग्री because they feel that they have attacked Shias, and plus they are more angry because the world is doing nothing, particularly the Sunni countries. The baki countries hai, Saudi Arabia aur wo phas gaye. Maine aapko bataya tha why Israel attacked the kya naam hai Hamas. Kyon attack kiya Israel Hamas pe? Isliye attack kiya. Always remember, never believe what politician says. You are academicians. You must know better. वो झूठी बोलते हैं. हाँ, मैंने बताया था आपको पहले. सऊदी अरेबिया was signing a treaty with Israel to recognize Israel. अब समझिए, Israel was made on Palestine, a Muslim-dominated country. So there is a fight between Israel and the Muslims. Saudi Arabia is the cradle of Islamic civilization because Mecca is there. If Saudi Arabia signs a deal with Israel, or remember all monarchy of Middle East are supported by US. US was negotiating this deal. If Saudi Arabia recognized Israel, then Iran will be isolated in Middle East. Ab Iran ne kya socha ki if this happens, then I will be isolated, because Israel, Saudi Arabia, US, Pakistan will form a block. I will be isolated. Usne bola sabse badhiya kya hai, let resurrect Islam versus Jew fight. वरना आप खुद सोचिए, इतने सारे मिसाइल्स आई कहां से हमास के पास? जरा सा इलाका है, कौन सी फैक्ट्री लगा के बैठे हैं वो? ईरान सप्लाइड दीस थिंग्स टू हमास. हमास बॉम्बार्डेड इजराइल. अब कौन फंस गया इसमें? सऊदी अरेबिया. अब सऊदी अरेबिया का डील साइन करता है तो एंटायर मुस्लिम वर्ल्ड विल बी एंग्री. अब सऊदी अरेबिया साइन करना चाहता है पर हाथ नहीं चला पा रहा है सील पे. सो सोचिए, lakhs of people are getting killed because a country has decided I want to take action. फिर politics, common people are killing. आप जिस भी वॉर को उठाएंगे, it is nothing but a political propaganda. ये भी वॉर जो हो रही है, तो हमास में large number of Shias are getting killed, but nonetheless they are Muslims. अब Saudi Arabia cannot sign the deal with Israel because if it signed, it will lose the leadership of the Islamic world because Islam believes all Muslims are one. मुस्लिम उमा तो सऊदी अरेबिया साइन कर नहीं सकता. अब ह्यूतीज आर फाइटिंग फॉर हमास. इनिशियली ह्यूतीज वर अटैकिंग एवरी शिप दैट वाज गोइंग टू इजराइल. नाउ दे हैव वाइडेंड द अटैक, नाउ दे आर अटैकिंग एवरी शिप. रिसेंटली दे अटैक इंडियन शिप्स.
why they're attacking, because they are attacking the ship saying that you are doing nothing. पहले वो केवल इज़राइल की शिप पर अटैक कर रहे थे, because they were angry what Israel is doing with Gaza. Now they have started attacking every ship in the argument that you people are also not doing anything. So बोलते ना the person who carry out injustice, उससे ज़्यादा culprit कौन होता है? The person who bears injustice. Justice जो injustice जो होता है, injustice perpetrator of injustice is less criminal than the person who are silent in face of injustice. That is the argument Houthi is using, and they are attacking every commercial ship. अब इसमें drama क्या है? Main इसमें economic drama है. Because Red Sea से आप जाते हैं Suez Canal. Suez Canal से you reach to Europe and Northern Africa. अब because Houthis are attacking this, you have to go from South Africa. Cape of Good Hope. Because of this, the trade will become costlier. और हमारी वैसी बैंड बजी हुई है. India में inflation is already very high. Now, if we have to traverse entire African continent to just reach to America's or whatever, so we will be in trouble. एक और रास्ता अमेरिका तक पहुंचने का, Panama Canal. Panama Canal in Central Asia, Central America. Central America में जैसा Panama Canal. प्रॉब्लम ये हो रही है बिकॉज राइट नाउ वी हैव एल नीनो. एल नीनो इज अ ज्योग्राफिकल इवेंट इन विच यू हैव वार्म वाटर इन द ईस्टर्न पैसिफिक एंड द कोल्ड वाटर इन द वेस्टर्न पैसिफिक. इससे क्या होता है? देयर इज अ रिवर्सल ऑफ विंड्स. इससे हमारा मॉनसून भी वीक हो जाता है. मेन प्रॉब्लम, इट लीड्स टू अ ड्रायर कंडीशन इन पनामा. पनामा में वाटर हैज बीन रिड्यूसिंग एंड सो इट इज नो लॉन्गर वेरी गुड नेविगेबल. पनामा से नेविगेशन इज नॉट ईजी राइट नाउ बिकॉज ऑफ एल नीनो. Suez say you cannot go because of Houthis. So only option left is Cape of Good Hope. And that's the problem India fears. India may things can get very costly. And already Indian inflation bahut jyada hai. Is drama se India mein inflation aur badh jayega. Commodities will get costly. Oil wagera jo hum import export karte hain, that will get too costly. Clear hai sabko? Aur ye sab ho kyun raha hai? Because Iran did not want Saudi to sign the deal with Israel. सिर्फ एक छोटा सा रीजन है. The Saudi want to sign a deal with Israel to recognize Israel as a nation. Something Iran will die but will not allow. Because Iran will be isolated in the axis of Israel, Saudi, Pakistan, USA. And so it instigated Hamas to attack Israel. Israel is now taking revenge. इसके अब दो रीजन है. पहला रीजन ये है, मेन रीजन ये है, because Benjamin Netanyahu is a very unpopular leader in Israel. कमाल की बात ये हुई थी, जब वॉर स्टार्ट हुई, इंडियंस वर सपोर्टिंग इजराइल, इंडियन वर सपोर्टिंग द गवर्नमेंट ऑफ इजराइल. आप देखते हैं ट्विटर पे राइट विंग प्रोपेगेंडा. दे वर नॉट सपोर्टिंग इजराइल, दे वर सपोर्टिंग एनीवन हु किल्स मुस्लिम. ठीक है, तो दे आर सपोर्टिंग इजराइल बिकॉज दे लाइक इट. अब प्रॉब्लम क्या, इवन इजराइली पीपल आर आस्किंग क्वेश्चन टू देयर प्राइम मिनिस्टर कि तुम सो रहे थे क्या जब इन्होंने अटैक किया? हमारे लोग अलग ही चल रहे हैं, बोलते हैं बेगारी शादी में अब्दुल्ला दीवाना. ठीक है, तो हम दीवाने ओके सपोर्ट कर रहे हैं. एनीवे वी लाइक दिस एनीवे. बट प्रॉब्लम क्या है, इजराइल इज अटैकिंग हमास फॉर टू रीजन. एक तो वाकई में दे अटैक, एंड सेकंड रीजन इज बेंजामिन नेतन्याहू इज वेरी अनपॉपुलर इन इजराइल राइट नाउ. एंड देयर वाज अ प्रेडिक्शन, इफ दिस इलेक्शन हैपेंस, बेंजामिन नेतन्याहू विल लूज पावर. एंड व्हाट इज बेटर देन नेशनलिज्म? ही इज यूजिंग दिस वॉर टू विन इलेक्शन अगेन. इसलिए वो और अग्रेसिव है. इफ ही वुड बी अ सिक्योर्ड पर्सन, इफ ही वुड बी सिक्योर्ड इन इजराइल, ही वुड नॉट हैव बीन दैट अग्रेसिव. उसका अग्रेशन का मेन रीजन ये है, ही वांट टू कन्विंस इजराइली दैट आई गिव यू सिक्योरिटी. होते ना कुछ लीडर, दे यूज दिस वॉरफेयर टू से कि मैं ही तुम्हें सिक्योरिटी देगा, बल्कि वही सिक्योरिटी खा रहे हैं. ठीक है, एनीवे क्लियर है ऑल ड्रामास, ऑल एंड पीपल क्लियर दिस? बाकी पढ़ लेना, मैंने समरी बता दिया सारा क्वेश्चन. सो व्हेन सऊदी अरेबिया, आई मीन, मेड द सुन्नी शिया डिवीजन, बट इट वाज अगेंस्ट द मुस्लिम उम्मा, सो डिडंट लाइक पीपल प्रोटेस्ट. पीपल को पता भी तो होना चाहिए. आई टोल्ड यू ना, मेंटल कंट्रोल इज सुपीरियर टू फिजिकल कंट्रोल. जैसे इंडिया में देखिए, वी ऑल आर हिंदूज, येट पीपल फाइट ऑन कास्ट. सेम वे, व्हाटएवर यू गिव वेटेज टू. ओके सर, चलिए फाइन, क्लियर है सबको ड्रामे. अब एक और न्यूज बची होगी सर इसमें. इसमें हर्षवी पंत के एनालिसिस वगैरह पढ़ लेना, मैंने आपको समरी सारा बता ही दिया. प्यारा बिल,
पोस्ट ऑफिस बिल, भारत सरकार एक बहुत प्यारा बिल लाई है, पोस्ट ऑफिस बिल। आप सबके पोस्ट अब खोल खोल के सरकार पढ़ेगी कि इसमें क्या लिखा है किसके लिए। दिस इज हैज बीन ट्राइड बाय राजीव गांधी। राजीव गांधी इन हिज टाइम ब्रॉट एन अमेंडमेंट टू द पोस्टल बिल, पोस्टल एक्ट। पोस्टल एक्ट वाज पास्ड बाय द ब्रिटिशर्स। उसमें राजीव गांधी ब्रॉट एन अमेंडमेंट अंडर विच गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कैन ओपन एनी लेटर एनी पोस्ट टू सी व्हाट इज रिटन। ज्ञानी ज़ैल सिंह वाज द प्रेसिडेंट, ही डिड नॉट साइन इट, ही यूज्ड पॉकेट वीटो। He neither denied signing, he neither signed the bill. The next president followed him, I think Venkatesh or something tha, whatever dekh lena naam, K.R. Narayanan, I believe. He returned the bill to the parliament. Vajpayee government came into power, they dropped the bill. So we were saved because Gyani Zel Singh had some backbone left and he was like, government should not read people's letter. Pata nahi tum log kya kya likhte ho usme. Theek hai. So, but theek hai, ab to tum WhatsApp hai, kya tension hai. इसलिए इतना ड्रामा नहीं है इसके बारे में। Why people are not talking too much about this? Because we all know what is happening here, but anyway nobody use post nowadays. Majorly we use post for rural areas में some money transfer वगैरह में हल्का फुल्का इस्तेमाल होता है, ज्यादातर online shopping वगैरह में ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है इनका। स्पीड पोस्ट, गवर्नमेंट संबंध आज भी स्पीड पोस्ट से जाते हैं, जैसे यूपीएससी वगैरह आपको भेजती है ना, जो भी स्पीड पोस्ट से आता है। So anyway, वो एक अलग बात है, बट मोर लेस एज सच मैसेजिंग के लिए पोस्टल का इस्तेमाल नहीं होता है, तो इसलिए वी आर नॉट कंसर्न। बट नंदलेस अमेंडमेंट बड़ी सिग्निफिकेंट है। व्हाट गवर्नमेंट हैज डन, गवर्नमेंट हैज रिमूव द प्रीवियस बिल, द इंडियन पोस्ट एक्ट 1898, न्यू बिल हैज कम, पोस्ट द पोस्ट ऑफिस एक्ट 2013, इट हैज बीन साइंड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अलॉन्ग विद दिस बिल। ये थोड़ा कंसर्निंग है। द टेलीकम्युनिकेशन Bill 2023 empowers the government of India to tap your phones. Tap your phones, ये थोड़ा सा concerning है। ठीक है, तो सोच समझ के बाबू शोना करना तुम लोग। Main concern अभी हम देखते हैं, अभिषेक just देखते हैं। Significance आपको पता ही है that Indian Post is the backbone of India's country. There are lot of post offices. And post office not only provide delivery mails, they also provide other services, insurance, banking, post services unke paas. Achha kaam kar rahe hain wo log. Theek hai? And they are also distributor of government facilities. Jaise Manrega ki salary jo hoti hai, old age pension. So post office in India are literally the backbone of India. They provide mail services, which is not used very much nowadays. But they provide insurance, banking services, they provide salaries, pension through post office. And they were largely available in India. Post office, मैंने आपको बताया दिया, postal services comes under union list of the constitution. This bill replaced the earlier bill. बाकी इसे मैंने आपको बताया दिया, राजीव गांधी गवर्नमेंट ट्राइड टू ब्रिंग एन अमेंडमेंट, ज्ञानी ज़ैल सिंह पुट अ पॉकेट वीटो, देन प्रेसिडेंट वेंकटरमन रिटर्न द बिल, वाजपेयी गवर्नमेंट विड्रू द बिल। प्रॉब्लम क्या है, रिसेंट में एक अमेंडमेंट आई, पब्लिक ट्रस्ट अमेंडमेंट ऑफ द प्रोविजन एक्ट 2023, इट हैज रिमूव्ड ऑल ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज अंडर द एक्ट। मतलब इफ यू सेंड एनीथिंग फ्रॉम इंडियन पोस्ट, इफ इट गेट लॉस्ट, इट गेट डैमेज, एनीथिंग हैपेंस टू इट, गवर्नमेंट इज नॉट अकाउंटेबल। ऑल अकाउंटेबिलिटी हैज बीन विथड्रॉन नाउ अंटिल लेस There is specifically commitment. अगर Indian Post आपको specifically commit करता है that your article I will deliver with due care and if something happens I will refund, तो ही cover होगा. Otherwise, if Indian Post does not committed you, then it is not covered. All account, all offences and penalties have been done away with. Now, if you send any article from Indian Post, if it get damaged, broken, seen out, whatever. Government or Indian Post has no liability whatsoever. So, तो दो ड्रामे हो गए इसमें। पहला, all liabilities have been removed. दूसरा, that government can see any post. They can open any post. They can see what is inside. Doesn't matter what it is. बस ऐसा कोई फर्क भी नहीं पड़ता। Because nowadays nobody send anything from the post, particularly the secret messaging or whatever you have. उसके लिए बहुत सॉफ्टवेयर्स एंड ऐप बन गए हैं। यू हैव डार्क नेट, यू हैव आईपी नेटवर्क्स, गवर्नमेंट का बाप भी ट्रेस नहीं कर सकता उसे। देयर इज अ पर्टिकुलर नेटवर्क व्हिच आई लव टू यूज बिकॉज़ आई एम अ वेरी टेक्नोलॉजिकल पर्सन। एक पर्टिकुलर आईपी नेटवर्क होता है जो किसी का बाप ट्रेस नहीं कर सकता, भारत सरकार तो छोड़ ही दो। ठीक है, इट्स सो सिक्योर, सो अनोनिमस, किसी को नहीं पता किसने किसे किधर मैसेज भेजा।
fully encrypted it goes to such a manner. जैसे मान लीजिए you have a message. What it does is it breaks message into parts. It codes every part from security and then it sends every part from number of computers. मान लेते हैं you have five word sentence. It will code every word into an encryption. Then every word will go from number of computers. India to Pakistan to Bangladesh to America to US. होते होते फिर आएगा इंडिया में किसी में जहां आपको भेजना है. So there are five parts of one sentence going from number of computers. किसी गवर्नमेंट की औकात नहीं है कि वो सारे कंप्यूटर पे नजर रख ले. It is that anonymous technology. I love. So literally nobody can trace this information. इतना सिक्योर है. सोचिए मुझे पता है तो सबको पता नहीं होगा. पुलिस को तो पता ही नहीं होगा इसके बारे में. जैसे वन ऑफ माय फ्रेंड है इज इन दिल्ली पुलिस. मैंने उसे बताया इसके बारे में. मैं बोला था कि ऐसे सर्विसेज है. मैंने उसे बताया कैसे यूज होता है. ही वाज लाइक ओके अगली बार कुछ हुआ तो तेरे पास ही आऊंगा. मैंने कहा ये क्या मतलब हुआ. हाँ मुझे ज्यादा उम्मीद है रॉ वगैरह को पता होगा इसके बारे में. बट नॉर्मल पुलिस वालों को पता नहीं है कि ऐसा नेटवर्क एनालिसिस करता है. उन्हें डार्क वेब नहीं पता आदो को. इवन तो आईटी डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट ऑफिसेज में जो आपके रॉ वगैरह को पता होगा. मिलिट्री सर्विस को पता होगा. अपार्ट फ्रॉम दैट आई डोंट थिंक एनीवन नोज अबाउट दिस नेटवर्क. इट्स दैट बेटर. डार्क वेब बच्चों का गेम है. असली डार्क वेब बच्चे खेलते हैं. जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो बड़ों का गेम है. ठीक है. वो डार्क वेब से बेटर है. सॉफ्टवेयर से नहीं होता है वो. बहुत टेक्निकल प्रोसेस है वो. अरे मेरे को मजा आता है ऐसे नई नई चीज एक्सप्लोर करने में. मैंने कुछ इनक्रिप्टेड फाइल्स थी किसी और सर्वर में. उसे एक्सेस करने की कोशिश करी. मैं देखता हूँ कैसे होता है. मुझे मजा आता है. जस्ट डू इट फॉर फन. ठीक है. एथिकल हैकिंग. चलो आगे देखते हैं. सेलिन प्रोविजन ऑफ द बिल. सेलिन प्रोविजन इज दैट अर्लियर there were special privileges to the union government in sending or receiving letters and other thing. Now there will be no special privilege in communicating letter to the government. Pehle government ka special privilege hota tha post mein. Any letter government send or any letter government receive is delivered with privileges. Now they have no privileges. It is like ordinary. Next, the director general of postal services will be appointed as the head of Indian Post. They will आपको पता होगा पोस्टल सर्विसेज यूपीएससी में होता है. ठीक है. इंडियन पोस्टल आईपीएस होता है. इंडियन पोस्टल सर्विसेज वहां पे आप जाते हैं. यू विल बिकम द डीजीपी ऑफ पोस्टल सर्विसेज एंड यू विल बी द हेड एंड यू विल मेक ऑल द रूल्स रिगार्डिंग पोस्टेज डिलीवरी. जो भी सारे रूल वही बनाएगा. ये पॉइंट थोड़ा कंटेंशियस है. गवर्नमेंट कैन स्टॉप एनी आर्टिकल बींग सर्कुलेटेड थ्रू इंडियन पोस्ट स्पेसिफाइड ग्राउंड इंक्लूडिंग सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट एंड पब्लिक ऑर्डर. अब दीज आर वेरी वास्ट टर्म. ठीक है. बट कुछ भी ट्रेस कर सकती है सरकार. कहने का मतलब ये है. बट नॉनetheless कोई ज्यादा फर्क भी नहीं पड़ता. बिकॉज नाउडेज नोबडी सेंड क्रिटिकल मैसेज थ्रू पोस्ट. तब इतनी टेक्नोलॉजी पड़ी है तो कोई खास इतना बड़ा फर्क भी नहीं है. ठीक है. प्रोविजन क्या फर्क पड़ता है. ये थोड़ा अजीब है कि इंडियन पोस्ट विल नॉट इनकर एनी लाइबिलिटी. ये थोड़ा अलग है. इट मीन्स इफ यू सेंड एनी थिंग फ्रॉम इंडियन पोस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज नॉट रिस्पॉन्सिबल. टूटा फूटा कुछ भी आई डोंट नो. अभी से तुम जान के रहोगे कैसे इस्तेमाल करते हैं. नहीं ऐसे मजा आता है. ऐसे यूज करो उसमें जानबूझ के लिखो. रॉ आप सुन रहे हो क्या. अगर जवाब आ गया तो ठीक है. मतलब वो देख रहे थे. नहीं तो आपको कैसा पैथेटिक सिस्टम है. क्या मजा आता है ऐसे काम करने में. तो मैं भी कह दूंगा ओ थैंक यू. उन्हें पता ही नहीं है. ठीक है. आसान नहीं है. एक्सेस ट्रेसिबिलिटी नहीं है उसमें. कैसे ट्रेस कर लोगे आप एक पार्ट. मान लेते हैं आपने एक मैसेज भेजा उसमें 6 पार्ट है. एक पार्ट आपने कैप्चर कर लिया उसे आपका सेंस ही नहीं बनेगा. बाकी 5 पार्ट भी चाहिए. और दुनिया के हर कंप्यूटर पर आप नजर नहीं रख सकते. हर कंप्यूटर पर कैसे नहीं रखोगे. इट गोज फ्रॉम आप लोग अपना पीसी ओपन छोड़ देते हैं ना कैब आपने नोटिस करा उसमें डेटा का इन गोइंग आउट गोइंग होता रहता है. बहुत छोटा अमाउंट होता है पर होता रहता है. वो उसी में काम आता है. आप जो भी पीसी ऑन है मोबाइल फोन ऑन है और इंटरनेट से कनेक्ट है उसमें 24 आवर्स डेटा का ट्रांजेक्शन हो रहा है. पर उसमें टर्मिनल बनता है. मतलब डेटा आता है और चला जाता है. रुकता नहीं है आपके फोन में या आपके कंप्यूटर में. इसलिए आपको पता नहीं लगता है. बट नॉनetheless एवरीथिंग दैट इज कनेक्टेड टू इंटरनेट इज बींग यूज राइट नाउ. दे आर बींग यूज फॉर ट्रांसमिशन ऑफ सच काइंड ऑफ डेटा. अब दुनिया में हजारों फोन लाखों करोड़ों फोन है.
किसी की इतनी औकात नहीं है कि सारे फोन ट्रेस कर ले. That's why blockchain works better. The blockchain technology है वो ऐसे ही काम करती है. It's a distributed network. किसी की औकात नहीं है कि blockchain में कवरेज कर ले कि किसने किसको कितने पैसे भेजे. And that's why blockchain में block money जो आपका क्या होता है bitcoins वगैरह होते हैं digital currency they are often used for terror funding. Terror funding आपका dark web में कुछ भी मिलता है. Assassin, drugs, prostitute जो आपको चाहिए सब available है. And you can pay easily by bitcoins. Digital currency है, pay करते रहो. Security disaster है पर कोई नहीं, देखेंगे. Anyway, the officer in charge may examine postal article if he suspect it contains goods which are prohibited and liable to pay duty. Now, central government may authorize an officer to deliver the postal article to custom authority. पहले officer आपका article खोल सकता था, अगर उसे लगता था it may have it may have something that requires that is either prohibited or has to pay duty. Ab kya hai, they cannot open the article, they have to deliver it in case of duty to custom authority and in prohibited article to other maan lete CBI ED jo bhi hai unko deliver karna padega. Pehle you can open it, now you have to deliver to the specified agency of government of India. What are the ground for interception? ये सारे ground है. Basically anything. Ground देख लीजिए. Security of the state, friendly relation with foreign state, public order, emergency. पता नहीं क्या होता है. Public safety. तो basically simple बात समझिए. Government now can open any article you are sending from the post of any nature, whatsoever it may be. ठीक है. As such, it does not cause a big problem because you do not send critical things from post anyway. और बेस्ट थिंग इट गवर्न्स ओनली इंडियन पोस्ट, प्राइवेट कोरियर्स को नहीं. हमारे पास प्राइवेट कोरियर्स भी है, ब्लू डार्ट, डेलिवरी एंड न्यूमरस प्राइवेट कोरियर्स, यू कैन यूज देम आल्सो. बाकी ये दे आर दे डू नॉट हैव मेन टू. देखिए मेन जो दो प्रॉब्लम इस बिल में दो है. पहला, गवर्नमेंट कैन ओपन एनी आर्टिकल. दूसरा, दे आर नॉट लायबल फॉर एनीथिंग. But these are the two problems for which you have private post. Right now, private post किसी तरह cover नहीं होते. तो खत्म भी होगी news. Very good. Clear है? So you have the private post you can cover. Bill में दो contentious provision है, उनको याद रखिएगा and more or less everything is done. Online people clear? Afifa आपको पता है? क्या पता है? अब तो बहुत लोगों को पता है. Sir, the Muslim Ummah is not covered in namaz that is repeated 4 times in the day. Namaz is different. Namaz is a prayer to the God. Muslim Ummah is a concept in Islam that believes all Muslims are one. But that's common sense. मैंने आपको बताया था. अच्छा ही that too. बोलिए अफीफा, when we will meet ना, I will show you. मस्त सिस्टम है. चलिए. Bye-bye.